चलो जी, आई थिंक वी शुड स्टार्ट। आई थिंक वी थिंक 10 मिनट्स इज गुड इनफ। ओके, सो आई डोंट थिंक आई कैन रिकलेक्ट नम्रता नवदा। नम्रता नवदा, यू आर पार्ट ऑफ डबल सर्स लेक्चर और अनु मैम? अनुमान आई टूक अ रिकॉर्डिंग लेक्चर्स। ओह ओके गुड। सो जस्ट वॉन्टेड टू इन्फॉर्म यू दैट आई स्टार्टेड माई स्टडी टू लेट ड्यू टू ईयर एंड कंप्लायंस। आई एम वर्किंग, सो बिफोर 15-10 डेज आई जस्ट कंप्लीटेड माई ऑल द रिकॉर्डिंग लेक्चर्स एंड आई हैव स्टार्टेड माई एग्जाम किट। Just wanted to understand how I can means which area I can focus to clear the exam. Sure, no. Sure, sounds good. What about you, Navda? I am done with reading the study text once, like just reading, and I've started with solving the exam kit. Section A, I'm done. Section B, I'm like halfway through, and I'm planning to write a mock by the end of the month, like 28th, 29th. Okay, But great. I need to focus, like I need to know how to write the section B answers because that's where I'm facing problems. And like the last 1 week, how should I study? Got it. And you were part of Dhaval's lecture or No, I am a Anuman student. Anuman. Okay, Anuman. great. Okay. Sure. So at least most of you have seen my lectures, and I hope you have. So in our lectures, I do try to make sure that we follow a set process to write the answers. Because look, the problem with the audit papers are it's all very subjective, and subjectivity ka issue kya hota hai ki you may understand it differently, I may understand it differently, and the examiner may understand it completely differently, right? So therefore, the more we can bring some kind of method to the answers, the best it is, right? That's the key to crack your audit paper. Okay, now some of you, in fact most of you would be having that audit ka maine tum logo ko ek excel bheja tha. So Navda, just remind me before the end of the lecture. I will share it with you also. ठीक है, तो वो वाले वाले एक्सेल में व्हाट आई डन इज आई हैड आइडेंटिफाइड हाउ यू कैन स्ट्रक्चर ईच ऑफ दीज आंसर्स, एस्पेशली द लॉन्ग वंस। जो तुमने सेक्शन बी का बोला है, सेक्शन बी में अब तीन मेजर एरियाज कौन से हैं? एक तुम्हारा ऑडिट रिस्क आ जाता है, दूसरा तुम्हारा कंट्रोल्स आ जाता है, एंड तीसरा तुम्हारा सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स आ जाता है। ये तीन तो प्राइमरी है, फिर उसके बाद में कभी एथिक्स के ऊपर आएगा, तो कभी रिपोर्ट्स के ऊपर आएगा। सो द क्वेश्चंस कैन कीप चेंजिंग। हाँ सखी मैं म्यूट कर देता हूँ। बट दीज आर द मोस्ट कॉमन एरियाज दैट विल गेट एग्जामिन्ड फॉर श्योर, एंड वी नीड टू मेक श्योर दैट वी अंडरस्टैंड हाउ टू गो अबाउट राइटिंग एन आंसर फॉर देम। ठीक है, तो मैं ये जो एक्सेल अभी तुम्हें दिखाऊंगा, दैट इज वॉट वी शुड यूज। ओके ओके, सो दिस इज दी आई जस्ट कॉल इट रफ बिकॉज मैंने एक्चुअली ऐसे ही क्लास में पढ़ाते पढ़ाते, I don't know, in one of those sessions I was probably in a better mood and I was making notes as well as we were teaching. Otherwise मैं इतना स्पून फीडिंग करता नहीं हूँ अनफॉर्चुनेटली। बट इसमें ना जितने भी हमारे पास में चैप्टर्स थे उसमें कोई भी ऐसा की कॉन्सेप्ट था, सो आई वॉज पुटिंग इट इन इट, जैसे कि ऑडिट के बेनिफिट क्या होते हैं, लिमिटेशन क्या होते हैं, राइट्स ऑफ ऑडिटर्स, क्योंकि बिलीव मी ये भी आ जाता है तुम्हारे पास में। तो हमें कभी कभी लगता है कि अरे फर्स्ट चैप्टर है, सेकंड चैप्टर है, इसमें तो क्या ही आएगा, तो इतना इजी चैप्टर है। बट कितनी बार ऐसा होता है कि उसमें से ही 4 मार्क का क्वेश्चन आ गया,
6 mark ka question aa gaya, and then we've lost all of those very, very easy marks, right? So one of the first things that I want to tell you guys, because most of you want to understand, how do you go about over the next 6-7 days before the exam, right? Make sure karo ki tumhare sare chapters ho jaye, right? Just like a study text, and I'm glad all of you have done that already, because you cannot leave anything out. The examiner can ask you questions from anywhere. So, you know, don't leave it out just because you think it is easy. The examiner may still want to give you some easy marks, right? So don't leave anything out. That's number one. Number two, make sure karo ki tumhara exam kit. Now, exam kit mein primarily BP Kaplan hona chahiye, right? So agar aapke paas mein Kaplan ki kit nahi hai, the students here would ideally have that. Navda, if you don't have it, main Anu ma'am ko bolunga, she will share it. Yeah, I have the Kaplan study text and exam kit. I've been using those only. Awesome, right? So Kaplan ki jo kit hai na, uske andar jo exam ke past questions hai aur unke jo khud ke banaye hue questions hai, they are fairly good, right? Kaplan mein koi bahut zyada significant problem nahi hai. There are other subjects jahan mujhe lagta hai Kaplan is not there, but for the audit, Kaplan is there at the exam level, so we don't have to be worried about it. Agar humne BPP nahi kiya to chal jayega, Kaplan se bhi kaam apna nikal jata hai, theek hai? Now uske andar sare ke sare MCQ and tumhare sare ke sare section B ke jo questions hai wo tumhe ideally karne chahiye, theek hai? Ab obviously tum bolo ye to hame pata hi hai, hame ye karne hai, बट हमें सिर्फ रीड नहीं करना, राइट? माय पॉइंट ऑफ मेंशनिंग दिस इज दैट बिकॉज हमें लगता है कि हमने रीड कर लिया और अभी हमें आता है, दैट इज वन ऑफ द बिगेस्ट फॉल्ट्स मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स हैव और दे मिस्टेक दैट दे मेक. हमें लिखना है ये सारे आंसर्स सो दैट वी गेट यूज टू इट. सी यू कैन इमेजिन, राइट, कि किसका एग्जाम किट अच्छे खासा हो गया है. मंथन तेरा हुआ है? Yes, sir. Right, तेरा अच्छा खासा एग्जाम किट हो गया ना. अब मुझे एक बात बता, जो कंट्रोल्स का जो क्वेश्चन है, क्या तूने कंट्रोल्स के क्वेश्चन उसमें जो देखे हैं, क्या मतलब सब बहुत अलग अलग है, कि मतलब ऐसा करे अगर ये ईस्ट है तो वो वेस्ट है तो वो नॉर्थ है तो ये साउथ है, ऐसे क्वेश्चन है? नहीं सर, मतलब ऐसा है कि स्टार्टिंग के 2-3 क्वेश्चन अलग है, बाद में जो 10-15 क्वेश्चन जो है वो सिमिलर ही है, मतलब कैश सिस्टम, परचेस सिस्टम, ऑलमोस्ट सब सिमिलर ही है. गुड, राइट. सो दैट मींस एंड एग्जाम में भी ऐसा ही आएगा, क्योंकि कंट्रोल्स, मैं उस दिन राशि से बात कर रहा था कि जो कंट्रोल्स होते हैं, राइट, वो तुम्हारे बिजनेस के हिसाब से बनाए जाते हैं एंड बिजनेस में, लेकिन जो अंडरलाइन चीजें हैं जो अकाउंट्स रिलेटेड है, बिकॉज उसी के अराउंड बोलेंगे ना, हर चीज के अराउंड नहीं बोलेंगे, बिजनेस के अराउंड में जो अकाउंटिंग रिलेटेड है, फाइनेंस रिलेटेड, वही तुमसे पूछेंगे ना, तो वो तो चेंज नहीं होना है ना. हर कंपनी को कैश भी मैनेज करना पड़ता है, रिसीवेबल भी मैनेज करना पड़ता है, पेबल भी मैनेज करना पड़ता है, फिक्स्ड एसेट्स भी मैनेज करना पड़ता है, वही सारी चीजें. सो वंस यू हैव डन ऑल दीज 15 क्वेश्चंस रियली वेल, एंड व्हेन आई से रियली वेल, यू हैव रिटन देम, यू हैव एटलीस्ट typed, you know, more than 50-60% of those questions, you will start to find similarities. Ki are ye wala point to maine wale question mein bhi kiya tha, ye wale question mein bhi kiya tha, and that is where you start to become better and better, because aapke paas mein na common points ki repository honi chahiye. Look, I am a big fan of easy marks, right, and every paper including the p level papers give you an opportunity to make easy marks from the paper, right? So hame jab pata hai ki mere paas mein jab bhi control ka question aayega, ye 2-3 control ke points hote hain jo nikalte hi hain jab bhi unhone payroll pucha hai, jab bhi unhone purchases pucha hai, ya sales pucha hai, ya whatever, you should have those handy, right? Jaise maine ye excel ye banaya hua hai, waisa tumhara khud ka ek excel hona chahiye jisme tumne ये सारे के सारे जो कॉमन पॉइंट्स हैं उसकी एक रिपोजिटरी बनाई हुई है. ओनली देन व्हेन यू गो इनटू द एग्जाम यू विल फील सो मच मोर कंफर्टेबल.
आपको एग्जाम में जाके ऐसा नहीं देखना है कि अरे ये तो नया सिनारियो, नई चीजें, अभी तो पूरा का पूरा नया मुझे स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा. नो, इन द एग्जाम यू हैव टू गो विद विद द माइंड कि अगर ऐसा टाइप का क्वेश्चन आएगा, मेरे पास में 2-3 मार्क्स इसमें से निकालने के लिए है, राइट? एंड व्हाइल वी ऑल से रट्टा नहीं मारना है, रट्टा नहीं मारना है, रट्टा नहीं मारना है, एब्सोल्युटली रट्टा नहीं मारना है, बट देर इज स्टिल अ स्मॉल परसेंटेज ऑफ मार्क्स दैट कैन बी गॉटन इन ऑडिट. बाकी पेपर्स की बात नहीं कर रहा हूं, ऑडिट में बोल रहा हूं कि तुम्हारे पास में है अपॉर्चुनिटी कि अगर आप, लेट से फॉर एग्जाम्पल प्रोसीजर्स की बात करता हूँ, राइट? प्रोसीजर्स अगेन इट विल बी द सेम. आप एग्जाम में जो प्रोसीजर्स लिखते हो, जो आपके एग्जाम किट में, वो सेम ही है, राइट? आपको सिर्फ मेक श्योर क्या करना है, सिनारियो से थोड़ा बहुत टर्मिनोलॉजीज लेनी है कि अगर वो नेचर ऑफ बिजनेस एरोप्लेन्स का है, या वो कोई डिफरेंट मैन्युफैक्चरिंग है, या कोई और सर्विस इंडस्ट्री है, वो टर्मिनोलॉजीज के साथ में आपको अपने प्रोसीजर्स को बना के लिखना है, राइट? अदरवाइज क्या होता है कि कई बार लोग ना जो टेक्स्ट बुक में लिखे है वो चिपका के आ जाते हैं, वो भी गलत. यू विल हैव टू ऑलवेज एम्बेड द आंसर्स फ्रॉम टेकिंग ऑल द टर्मिनोलॉजीज फ्रॉम द क्वेश्चन, क्योंकि अगर आपने उसको लोकलाइज नहीं किया ना, आपने उसको सिनारियो बेस नहीं किया, तो फिर आपको एग्जामिनर मार्क्स नहीं देता है, राइट? क्योंकि मैंने भी ACCA के लिए, नॉट द एक्चुअल एग्जाम पेपर्स, बिकॉज आई एम अ ट्यूटर एंड लर्निंग प्रोवाइडर, सो वी आर नॉट अलाउड, बट फॉर द मॉक्स ACCA कुछ फैकल्टीज को सिलेक्ट करता है, उनके जो मॉक्स जो कराते हैं स्टूडेंट्स को, वो हमको भेजते हैं. इस बार मैंने अभी लॉ स्लेट नहीं ले रहा हूँ बिकॉज टाइम नहीं मिल पाता है, बट उसमें जो इंस्ट्रक्शन आते हैं वो यही आते हैं कि अगर एकदम ही सेम लग रहा है कि हाँ भाई रट्टा मार के आंसर लिखा हुआ तो नहीं देना, बट यस उसमें से कोई भी एक दो वर्ड ले लिया है, वो कंपनी का नाम ले लिया, वो प्रोसेस में कुछ अगर एग्जैक्ट कुछ कॉमन दिख जाता है तुम्हें, यू नो, मे बी अराउंड मैन्युफैक्चरिंग के लिए, मे बी अराउंड पीपल के लिए, चिपका देना वो वहां से निकाल के, ठीक है? सो कमिंग बैक, यू विल हैव टू राइट दी आंसर्स. एज लॉन्ग एज यू आर राइटिंग दी आंसर्स, यू विल बी अ लॉट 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 मोर कंफर्टेबल इन दी एग्जाम. अदरवाइज वहां जाके तुम्हें लगेगा अरे मुझे तो पूरा नया बनाना है. नया नहीं बनाना है, एवरी आंसर विल गिव यू एन अपॉर्चुनिटी, एटलीस्ट 2-3 2-3 मार्क्स तो आता ही है, जो तुम पहले से सोच के आए हो, तुमको पता है कि मैं यहाँ चिपका सकता हूँ. मैं जब प्रोसीजर्स की बात करूंगा, आई विल टेल यू प्रोसीजर्स और भी इजी हो जाता है देखो. ठीक है, सो क्या हो गया तुम्हारा, टेक्स्ट बुक खत्म कर लेना, एग्जाम किट खत्म कर लेना, एंड थर्ड थर्ड चीज है, व्हाट इज द पेपर स्प्लिट, सेक्शन ए और बी में कितने मार्क्स है? 37 30 30 मार्क्स है एमसीक्यूज, राइट? एंड देन यू हैव 70 मार्क्स ऑफ लॉन्ग क्वेश्चंस. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट सेक्शन ए ऑफ केस स्टडी बेस्ड, आपके जो क्वेश्चंस आते हैं 10 10 मार्क के, हाउ मेनी ऑफ यू हैव ऑलरेडी रियलाइज दिस कि हर सिनारियो में देर आर एटलीस्ट 2 क्वेश्चंस विच आर नॉलेज बेस्ड एंड देन 3 क्वेश्चंस विच आर सिनारियो बेस्ड. ओके, थैंक यू राशि. एनीवन एल्स? ऑलराइट, गुड. सो चलो कुछ कुछ नया सीखने मिलेगा आज, राइट? अगर, थैंक यू मंथन, तो अगर तुम लोग देखोगे, राइट, जब तुम्हारा सेक्शन ए की कोई भी 10 मार्क की जो तुम्हारे पास में क्वेश्चन आती है वो ओपन करो, उसमें से ऑलमोस्ट 90-99% ऑफ द टाइम्स 2 क्वेश्चंस आते हैं जो एकदम ही जेनेरिक है. जेनेरिक का मतलब क्या हो जाता है कि ऑडिटर के रिस्पॉन्सिबिलिटीज कौन सी नहीं होती है, या ये वाले स्टेप्स होते हैं ऑडिटर को निकालने के लिए, राइट?
या ऑडिटर को कौन डिसअलाउ कर सकता है, जो मैंने अभी स्क्रीन पे रखा हुआ है. मतलब दीज आर ऑल दी क्वेश्चंस दैट यू वुड हैव ऑलरेडी सीन इन द टेक्स्ट बुक. तो इसलिए अगर आपने आपकी टेक्स्ट बुक अच्छी करी होगी तो आपका जो सेक्शन ए है उसमें 30 मार्क्स में से अगर मैं हर उसमें दो दो क्वेश्चन भी पकड़ता हूँ, राइट, तो 12 मार्क्स. सो फ्रॉम द 30, 12 मार्क्स तो ऑलमोस्ट गिवन है. तो 40% तो आपको उसमें से नॉलेज है, जो आपने अगर टेक्स्ट बुक अच्छी करी हुई है. इट शुड बी, यू डोंट इवन नीड टू गो एंड रीड द सिनारियो बिकॉज वो आपका जीके है वहां. एम आई मेकिंग सेंस गाइस? एस्पेशली द पीपल हु डोंट नो दिस. ओके, थैंक यू नम्रता, थैंक यू सियांग, थैंक यू मंथन, थैंक यू नवदा, सखी, व्हाट अबाउट यू? थैंक यू राजेश. यस सर, चलो गुड, है ना. तो हर सिनारियो में आपको इजीली इजीली जो नॉलेज बेस होते हैं, जो हम जिसको नॉलेज लेवल बोलते हैं कि भाई आपने टेक्स्ट बुक पढ़ी तो आ ही जाना चाहिए, राइट. तो ये नॉलेज बेस्ड है, आपको आराम से पढ़ो उसको, टेक योर टाइम एंड गेट दोज 40% मार्क्स नाइस एंड इजी, ठीक है. अब उसके बाद में आता है द रिमेनिंग 60% मार्क्स. एज लॉन्ग एज आपने एग्जाम क्लियर करी हुई है कैपलिन की, राइट, आपने सीबीई प्लेटफॉर्म पे जो भी उनके क्वेश्चंस जहां भी है, जो प्रैक्टिस में और स्पेसिमेन में डाल के रखे हुए हैं, बाकी सब तो सिर्फ सेक्शन भी है, बट देर आर आई थिंक 3 पेपर्स नाउ, मैंने अभी रिसेंटली नहीं चेक किया, बट जो प्रैक्टिस टेस्ट हैं दो और जो स्पेसिमेन के पेपर हैं उसके अंदर उन्होंने पूरा पेपर दिया हुआ है. तो वो वाले जो तुम्हारे पास में एमसीक्यूज हैं, राइट, एंड देन द फाइनल एंड द न्यू वन विच इज योर स्टडी हब. स्टडी हब के अगर आपने क्विज कर लिया अच्छे से, यू आर इन अ ग्रेट स्पॉट टू बी एबल टू क्रैक दी एमसीक्यूज, द सेक्शन ए पार्ट ऑफ द एग्जाम. बिकॉज देखो तुम्हारे पास में क्या होता है, हमको क्या करना है, व्हाट इज, सो व्हेन यू स्टार्ट द पेपर व्हाट इज योर प्राइमरी ऑब्जेक्टिव, सबसे पहले आप जा रहे हो एग्जाम देने के लिए, व्हाट इज योर प्राइमरी ऑब्जेक्टिव, टू पास. थैंक यू राशि, है ना, पास, पास होना. पास होने के लिए कितना मार्क्स चाहिए, 50 मार्क्स चाहिए, राइट, 50 मार्क्स चाहिए. अब 50 मार्क्स में से, राइट, व्हाट वी नीड टू ट्राई कि ये जो 12 मार्क्स जो मैंने पहले बोले कि भाई तो इजी है, नॉलेज है, ये तो हमें आना ही चाहिए. अगर हमने ये नहीं आ रहा है तो मतलब अपने एग्जाम प्रिपरेशन ही नहीं कर रहे हैं बिल्कुल भी, राइट. और मैं कह रहा हूँ बिल्कुल भी एग्जाम प्रिपरेशन नहीं कर रहे, मैं नहीं कह रहा हूँ कि एकदम क्रेजी लेवल एग्जाम प्रिपरेशन, इवन अ डिसेंट लेवल एग्जाम प्रिपरेशन, वो 12 मार्क्स तो आपको आने ही चाहिए, राइट. एंड देन इफ यू हैव डन स्टडी हब, इफ यू डन सीबीई, यू डन कैपलेन, राइट, बीपीपी मैं नहीं बोल रहा हूँ बिकॉज नॉट ऑल ऑफ यू मे हैव बीपीपी, बट अगर आपने ये 3 चीजें भी कर ली, द रिमेनिंग 60% ऑफ दैट, 18 18 मार्क्स जो भी है उसमें भी बचे हुए, उसमें से भी यू शुड बी एबल टू गेट एटलीस्ट अनदर 10 to 12 मार्क्स देयर, राइट. बिकॉज आई हैव ऑलवेज टोल्ड माई स्टूडेंट्स कि अगर आपने एमसीक्यूज अच्छे से कर लिए, द सेक्शन ए आपने अच्छे से कर लिया है, एंड यू आर एबल टू गेट दैट 70% to 80% ऑफ द मार्क्स अवेलेबल देन, ठीक है, 70 to 80% मतलब बिटवीन 21 to 24 अगर आपने वहां से निकाल लिए, द रिमेनिंग 26 मार्क्स आर वेरी वेरी डूएबल जस्ट बाय डूइंग दोज इजी मार्क्स वाला, जो मैंने एकदम स्टार्ट में बोला कि आप इजी मार्क्स कैसे ले सकते हो सेक्शन बी में, राइट, कि आपके पास में ऑलरेडी होना चाहिए थोड़ा सा स्ट्रक्चर ऑफ द आंसर ऑलरेडी डन, राइट, चाहे फिर वो कंट्रोल हो, रिस्क हो, प्रोसीजर हो, राइट, सिर्फ वो करके भी आपके 50 मार्क आ जाने चाहिए. सो प्लीज मेक श्योर करो कि अगर आपके पास में
ये सारी किट स्टडी हब ये सबका एक्सेस है। एमसीक्यूज जब भी देखो एमसीक्यूज का तो क्या है, यू डोंट हैव टू रियली स्पेंड एनी टाइम फाइंड अ प्लेस कि मैं बैठू लिखू कहीं से एकदम आवाज नहीं हो। एमसीक्यूज तो तुम चलते फिरते देखो क्या आंसर हो सकता है इसका। चलो मैंने क्लिक कर दिया राइट आंसर, टिक कर दिया, या मैंने आई फिगर आउट करेगा ये मेरा आंसर होगा राइट। चलते फिरते मैं एमसीक्यूज की पढ़ाई कर लेता था जस्ट बाय यू नो वर्किंग एंड स्टैंडिंग यू नो एट द शॉप दैट आई वाज वर्किंग फॉर। वहां मैं टिल के वहां वो जो कैश काउंटर होता था उसके नीचे मैं बुक छुपा के रखता था राइट। और मैं खड़े खड़े कोई कस्टमर नहीं है चुपचाप से बुक में देख रहा हूँ कि क्या क्या इसका आंसर, मुझे इसे टिक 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 किया उसके बाद पीछे देख लेता था और अगर गलत हो तो क्या क्यों गलत हूं वो मैं अपना दिमाग में बिठा लेता था राइट। सो दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टिप गाइज कि आपका जो सेक्शन ए है इफ यू हैव डन दैट रियली वेल विच इज सुपर डूएबल। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि उसमें से 12 मार्क्स तो आने ही चाहिए बिकॉज वो नॉलेज है राइट। एंड बाकी के जो 8 से 10 मार्क तुम्हें जो वहां से निकालने हैं 10 मार्क 12 मार्क जितना भी तुम निकाल सकते हो राइट, अगर तुमने ये सारी प्रैक्टिस करी होगी तो 24 मार्क्स तुमने वहां से निकाल लिया। द रिमेनिंग 26 मार्क्स इज सुपर डूएबल जस्ट बाय डूइंग सम ऑफ द थिंग्स दैट वी विल बी डिस्कसिंग टुडे ठीक है। तो ये सो आई थिंक नम्रता तुम भी बोल रहे थे राइट कि अगले 7-8 दिन में क्या करना है, तो यही करना है। यस एक्चुअली मेरा सेक्शन ए हो चुका है, मैं भी हाँ स्टडी हब वाले क्वेश्चंस करना स्टार्ट कर रही हूँ। गुड गुड। सबसे पहले नम्रता उसमें निकाल लेना तुम्हारे एमसीक्यूज के क्वेश्चंस, जितने भी क्विजेज है ना उसमें वो क्विज को करते जाओ और जहां आंसर नहीं आ रहा है सही मेक श्योर करो कि उसको फिगर आउट करो कि क्यों नहीं आया आंसर, है यस ना, फोकस ऑन द कॉन्सेप्ट ठीक है। या चलो गुड सर बोलो मैंने नब्दा। सेक्शन ए कर लिया एंड सेक्शन बी के अराउंड 10-12 क्वेश्चंस किए। सो अभी शुड आई जस्ट कंटिन्यू विद द सेक्शन बी रीडिंग क्वेश्चंस और शुड आई डू द स्टडी हब फर्स्ट? सी व्हाट यू कैन डू इज दैट यू ब्रेक योर डे ना, क्योंकि आई एम होपिंग दैट अभी अगले 7-8 दिन तो तुम कुछ और नहीं करोगे एंड यू विल ओनली बी स्टडिंग राइट, कि यू आर वर्किंग, या सर नो नो आई विल जस्ट स्टडी यू जस्ट स्टडिंग राइट। ब्रेक या योर डे बिकॉज सी व्हाट विल हैपन इज इफ यू जस्ट राइटिंग आंसर्स रीडिंग आंसर्स द होल डे इट बिकम्स अ बिट ऑफ अ मोनोटोनस ना, तो आप क्या करो थोड़ा सा एक सुबह जैसे कि आपने इफ यू आर अ मॉर्निंग पर्सन डू अ फ्यू आंसर्स, थोड़े प्रोसीजर्स लिख लिए, थोड़े रिस्क वाले आंसर लिख लिए, थोड़े से यू नो गुड 3 आवर्स एकदम अच्छे से पुश करके कुछ आंसर्स लिखो, टेक अ ब्रेक एंड देन मे बी वंस यू स्टार्ट टू फील अ लिटिल टायर्ड जंप ऑन द एमसीक्यूज बिकॉज एमसीक्यूज इज नॉट गोइंग टू बी एफर्ट इंटेंसिव। एमसीक्यूज करो स्टडी हब करो राइट। Right now, I have not actually taken any written practice. I have just been reading the answers. नो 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 दैट विल बी अ प्रॉब्लम नवदा, है ना, राइट करो, राइट ऑल द आंसर्स बिकॉज रिमेम्बर ये वैसे भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, सो इफ यू आर नॉट वेरी प्रोफिशिएंट इन यूजिंग यू नो योर कंप्यूटर योर कीबोर्ड एक्सेट्रा, तो वैसे भी वहां चैलेंज आएगा बिकॉज दैट इज अनदर थिंग दैट आई वांट टू टॉक अबाउट जस्ट आफ्टर आई हैव टॉक्ड अबाउट ऑल ऑफ दीस थिंग्स व्हिच इज टाइम मैनेजमेंट राइट। सो नवदा उसको तुम्हें क्या करना है मेक श्योर करो कि तुम जितने भी आंसर्स हैं उसको तुम राइट करोगे टाइम करोगे, ऑल द आंसर्स नीड टू टाइम। कितना कितना टाइम मिलता है अपने को हर मार्क के पीछे? 1.8 मिनट्स 1.8 मिनट्स राइट। नाउ द वे आई लुक एट इट इज दैट व्हेन यू हैव एमसीक्यूज राइट, जब आप सेक्शन ए कर रहे होते हो यू शुड टारगेट कि तुम्हारा वो जो है इंस्टेड ऑफ 1.8 मिनट्स उसको तुम्हें 1.5 मिनट्स में करना चाहिए। सो देयरफॉर योर सेक्शन ए व्हेन यू स्टार्ट आपके पास में सामने वो वैसे भी टाइमर चलता रहता है और यू शुड हैव योर वॉच इन फ्रंट ऑफ यू, यू मेक श्योर दैट आपने उसको टाइम कर लिया है कि भाई मैं 9 बजे अगर चालू कर रहा हूँ पेपर बाय 9:40 9:45 मैक्स
मुझे ये 45 मिनट्स के अंदर मुझे मेरा सेक्शन ए निपटाना है. व्हाई आर वी डूइंग दैट? इज सो दैट वो जो एक्स्ट्रा तुम्हें 0.3 मिनट्स मिलेंगे, 0.3 ऑफ अ मिनट मिलेगा, वो आपको यूज करना है इन योर सेक्शन बी. बिकॉज सेक्शन बी इज लॉन्ग एंड पीपल मोस्ट ऑफ द टाइम आर अनेबल टू कंप्लीट द पेपर बिकॉज दे हैव नॉट डन दिस. वो 1.8 के हिसाब से चलते हैं थ्रू आउट, लेकिन सेक्शन ए बिकॉज इट इज नॉट न्यूमेरिकल, आपको सॉल्व करने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता है. आपने रीड किया, यू नो द आंसर, यू नो द आंसर, यू डोंट हैव टू टेक अ लॉट ऑफ टाइम फिगरिंग इट आउट, राइट? तो इसलिए मैं कह रहा हूं 1.5 इज द अपर लिमिट. तो 45 मिनट्स इज द अपर लिमिट. यू नीड टू मेक श्योर दैट यू स्पेंड मे बी 40 मिनट्स, इवन लेस देन दैट, राइट? सो ट्राई एंड टाइम योर सेक्शन इन दैट वे सो दैट यू कैन टेक ऑल ऑफ दिस एक्स्ट्रा, जो भी तुम्हारे पास में 10-15 मिनट जो बचता है वो सारा तुम आगे लेके जाओगे तुम्हारे सेक्शन बी में, बिकॉज वहां तुमको टाइम चाहिए लिखने के लिए, राइट? सो टाइम मैनेजमेंट के लिए प्लीज मेक श्योर करो कि जितना भी तुम सेक्शन ए में टाइम बचा सको वो बचा लेना. इज दैट क्लियर एवरीवन? यस सर. ओके, थैंक यू सखी, नम्रता, नवदा, शबाश, सियान, मंथन, गुड, थैंक यू राजेश. यस यस, देखो रश नहीं करना है, बट राशि देखो कैसा है, अगर तुमने तुम्हारी प्रैक्टिस करी हुई है, यू हैव डन योर सेक्शन ए की प्रैक्टिस अच्छे से करी हुई है, राइट, थ्रू स्टडी अब एक्सेट्रा, बिलीव मी बहुत ज्यादा अलग नहीं आने वाला. ऑडिट का देखो ये क्या होता है ना, थियोरी में तुम बहुत ज्यादा परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन नहीं कर सकते हो, न्यूमेरिकल में तुम चेंज कर सकते हो, यहां वहां से एक रिलीफ निकाल दिया तो एक रिलीफ ऐड कर दिया, तो एक नया बेनिफिट दे दिया तो एक बेनिफिट निकाल दिया, एंड आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट फ्रॉम टैक्स, यू नो आई कैन टॉक फॉर ऑल द पेपर्स इफ आई वांट, राइट? तो वहां परम्यूटेशंस बहुत बना सकते हैं, यहां नहीं होता है. आदमी का बिजनेस है, आदमी के कंट्रोल्स हैं, कंट्रोल्स वही पांच होने वाले, ठीक है? एंड सिंस आई हैव स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट कंट्रोल्स, वी विल मूव टू द कंट्रोल्स नेक्स्ट, राइट? एंड दैट इज, आई होप आप लोगों को पता है कि व्हाट आर द मेन 5 टाइप्स ऑफ कंट्रोल्स दैट आर देयर. What are the 5 main types of controls? चलो मेरा शॉर्ट फॉर्म भी दोगे तो चलेगा. पापसी सर. पापसी, पापसी क्योंकि नवदा को नहीं पता होगा, कोई प्लीज बताएगा नवदा को. चलो इतना मत शर्माओ यार, बताओ जल्दी. इट्स ऑथराइजेशन, यस, फिजिकल कंट्रोल्स, वेरी गुड, रिव्यू, परफॉर्मेंस रिव्यू, एंड द सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी. शाबाश वंदन, शाबाश राशि, एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम. यस गुड, थैंक यू सखी, शबाश, राइट? सो नवदा, जस्ट फॉर योर नहीं बेटा, हाँ वैसे आई नो क्योंकि वो न्यू वाले टेक्स्ट बुक में उसको उन्होंने वेरिफिकेशन करके रखा हुआ है तुम्हारे परफॉर्मेंस रिव्यू को, जहाँ वेरिफिकेशन रिकन्सिलिएशन स्प्लिट कर दिया है, सो दैट्स एब्सोल्युटली करेक्ट राजेश, राइट? हम जब कंट्रोल्स की बात करते हैं, ठीक है, एंड यू विल सी कि हमने जो भी इम्पोर्टेंट चीजें हैं सबको यहाँ ब्रेक किया हुआ है. तो ये तुम्हारा कंट्रोल्स है, राइट? क्या कंट्रोल्स होता है? पापसी. पापसी का मतलब पी
stands for physical controls and logical controls like watchman, camera, passwords, right? So these are controls that people can actually see. Yahan bhai, yahan kisi ko bitha ke rakha hai, koi password laga ke rakha hai, camera laga ke rakha hai. Then there is A for authorization. Authorization ka matlab jab aap कोई भी चीज को अप्रूवल के लिए भेजते हो, चाहे फिर वो कोई एंट्री पास पोस्ट करनी है तो उसमें अप्रूवल होगा, राइट? अगर कोई पैसे निकालने हैं तो उसके लिए अप्रूवल होगा, कोई चीज परचेज करनी है तो उसके लिए सीनियर मैनेजर का अप्रूवल होगा. दैट इज ऑल ऑथराइजेशन, राइट? देन कम्स परफॉर्मेंस रिव्यू. परफॉर्मेंस रिव्यू इज अराउंड How have you performed? So there you can do actual versus budgeted. कि आपका spend इतना होना चाहिए था versus that आपने कितना spend किया है. आपको output कितना चाहिए था versus आपको output कितना मिला हुआ है. आपने बोला था कि मैं ये काम करूंगा, ये काम हुआ है कि नहीं हुआ है. This is all performance review, right? So if there is something that has been agreed, it will be done. And you do not go and check it. That is not a control. Like, so for example, you should know that any process that you start always ends with monitoring. Monitoring tumhari cycle mein hona hi chahiye, because agar monitor koi nahi kar raha hai, right? So then whether you do it or not do it, kisko pata chalega, right? So performance review waha help hota hai. Then comes double inventory counts. Exactly. Very good, Rashi. Right? Then you have segregation of duties, जिसमें maker checker हो जाता है, right? या दो approval एक payment के पीछे, या दो approval एक purchase के पीछे, right? So इसका मतलब क्या है कि if I want to, so let's say I am someone who receives the checks from suppliers, right? And I am the one who is going to deposit. And I am the one who records it in the books. अगर सब मेरे पास में ही है तो is it not possible कि अगर supplier ने उसमें नाम नहीं डाला होगा तो मैं चुपचाप से अपना नाम डाल के अपने account में कर लूं, क्योंकि books भी मेरे पास है, सब मेरे पास में, तो कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है. और जब वो supplier बोलेगा कि भाई मुझे records बता दो कि भाई मेरा क्या दिख रहा है, तो मैं फटाफट एंट्री मारूंगा, उसको भेजूंगा और वहां से डिलीट कर दूंगा एंट्री, राइट? So that is known as segregation of duties, where one person is checking other person's work. Okay. And the last is information systems. Information systems is all the things which are there inbuilt in the computers. Right. So of course, कई बारी लोगों को लगता है कि भाई ये जो physical controls हैं उसी के अंदर ये आ जाते हैं. थोड़ी सी थिन लाइन है, बट अगर मैं इंफॉर्मेशन सिस्टम्स की बात करूं तो लेट्स से मैंने बोला है कि इसमें ना इनवॉइस नंबर आना चाहिए. मैंने सप्लायर को बोला हुआ है कि भाई अगर तेरे को पेमेंट की रिक्वेस्ट चाहिए तो इनवॉइस नंबर तेरे को डालना पड़ेगा. एंड इनवॉइस नंबर इज लेट्स से मेरा जो इनवॉइस मेरा सॉरी इनवॉइस नहीं परचेज ऑर्डर नंबर हमारा जो होता है न्यूमेरिकल होता है, वो परचेज ऑर्डर तुम शेयर करो. तो परचेज ऑर्डर नंबर जो है वो हमेशा न्यूमेरिकल होता है. तो मैंने अपने उस सिस्टम में डाल के रखा है दैट इफ सप्लायर वांट्स हिज पेमेंट, वो पीओ नंबर जब तक नहीं डालेगा वो आगे जा ही नहीं पाएगा. एंड वो पीओ नंबर उसकी मैंने सेटिंग ऐसे करके रखी हुई है कि वो सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल हो सकता है, राइट? सो अगर मैंने अपने सिस्टम में वो वैलिडेशन डाल के रखा है, दैट इज ऑल्सो ए कंट्रोल, so that no one is able to do any random stuff there. तो ये सारी तुम्हारी different control activities होती है. अब scenario में लेकिन क्या होता है, क्या दो type के scenarios होते हैं, जरा बताओ मुझे exam में. सर एक deficiency और control procedure. Direct controls and test of controls and control deficiency with recommendations. Lovely. Shabash. Well done. Right? So, ये तुम्हारे पास में आते हैं कि control है
एंड उसको टेस्ट कैसे करेंगे, ठीक है, एंड देन देयर इज अ डेफिशिएंसी और उसको फिक्स कैसे करेंगे, यही दो सिनारियो है. एंड इफ यू लुक थ्रू द टेक्स्ट बुक थ्रू द किट राइट, देयर आर ओनली दीज PAPSI कंट्रोल्स दैट आर चेक्ड. यही कंट्रोल्स के अराउंड तुम्हारे सारे के सारे क्वेश्चंस हैं, इसके बियॉन्ड कुछ नहीं आने वाला है. तो अगर तुम्हें पता है कि सिनारियो में दिया हुआ है दैट पीपल यू नो एट द टाइम ऑफ पेरोल देर इज कैश दैट इज सेंट फ्रॉम द हेड ऑफिस टू द प्यून एंड द प्यून टेक्स केयर ऑफ कैश एंड एवरी इवनिंग आफ्टर पेइंग द सैलरीज द रिमेनिंग अमाउंट इज पुट इन अ ड्रॉवर. बस इतना दिया हुआ है. क्या प्रॉब्लम लग रहा है तुम्हें यहाँ? कुछ प्रॉब्लम लग रहा है तुम्हें? सर फर्स्ट ऑफ ऑल वो कहाँ पे यूज कर रहा है वो, लाइक देयर शुड बी रिकॉर्ड्स वेयर ही इज पेइंग द अमाउंट. बराबर. एंड सेकेंडली वेयर ही इज कीपिंग द कैश, इट शुड बी लॉक्ड, लाइक इफ ही कैन यूज दैट मनी फॉर हिज पर्सनल यूज आल्सो इफ इट इज नॉट डॉक्यूमेंटेड. वेरी गुड, वेरी गुड. सो हमारे पास में डेफिशिएंसीज बनती हुई दिख रही है कि भाई देखो यहाँ उसको एक तो पहली बात तो प्यून है, प्यून देयर इज अ वेरी हाई लाइक्लीहुड कि वो मिस अप्रोप्रिएट कर सकता है. बिकॉज जब एक कोई सीनियर लेवल का आदमी पैसा हैंडल करेगा, कैश हैंडल करेगा, राइट, तो वो बड़ा ही केयरफुल रहेगा बिकॉज दे विल नॉट वॉन्ट टू रिस्क देयर जॉब्स देयर करियर्स फॉर अ स्मॉल अमाउंट ऑफ मनी. बट लेट्स से इफ इट्स अ प्यून जिसका कोई आगे पीछे नहीं है, वो शायद चोरी करके भाग जाए, right, and this may come across as unfair but it is very much possible, right, so therefore tumhe koi senior bande ko bithana chahiye, maybe your supervisor should be taking care of handling of cash, right, like you said namrata ki tumhe wahan hona chahiye procedure ki usko tum kaise pay kar rahe ho, koi sheet honi chahiye jisme tum record kar rahe ho, reconciliation hona chahiye usme, and very important कि जहां कैश तुम छोड़ के जाते हो उसको तुम्हें लॉक करना चाहिए, तो तुम्हारे पास में वहां लॉकर होना चाहिए. अच्छा, और जहां ये प्रोसेस हो रहा है उधर अगर कैमरा नहीं है तो कैमरा होना चाहिए, क्योंकि कैमरे से तुम्हारा ये पूरा का पूरा ऑडिट भी कर सकते हो तुम कि भाई अगर पैसे कोई चोरी कर रहा है तो मिल जाएगा सामने सामने. सो यू सी इन जस्ट वन लाइन हमने आज इतने सारे डेफिशिएंसीज निकाल लिए. अच्छा, अब जब आप डेफिशिएंसी निकालते हो तो डेफिशिएंसी निकाल के आपको मेक श्योर करना है कि आप जो भी डेफिशिएंसी है राइट, आपको लिखना ऐसे है कि भाई डेफिशिएंसी क्या है कि भाई कैमरा नॉट वर्किंग दैट ओवरसीज द पेटी कैश ड्रॉवर, एंड दिस इज वेयर you may be able to use your question itself, right? So, agar aapke paas mein ye line agar wahan likhi hui hai, ya wo process hai, that camera, there is no camera overseeing this process. Aapko kya karna hai malum hai? Usko aise copy karke, aapko apne answer area mein jaake chhod dena hai. To aapka half mark yahan aa gaya. And this is what the easy marks I'm telling you guys. कि आपने एक इशू आइडेंटिफाई कर लिया कि भाई देखो ये एक इशू है, ठीक है, आपने उसको वहां से कॉपी किया पेस्ट किया हाफ मार्क आ गया. अब ये इशू क्यों है, व्हाई इज दिस एन इशू, क्योंकि आपका रिमेनिंग जो हाफ मार्क आएगा वो इधर से आएगा, किधर से आएगा, सिंस द कैमरा इज नॉट वर्किंग there is a high probability of theft or money being lost, mishandled, and in the absence of visuals, it may be hard to find the perpetrators. The company stands to lose the cash if the control does not work effectively. Right? So, आपने अब अच्छा, क्योंकि लोगों को क्या लगता है कि मैं चार वर्ड ऊपर लिखूंगा, चार वर्ड नीचे लिखूंगा,
और मुझको मेरे एक मार्क मिल जाने चाहिए, नहीं है अनफॉर्चुनेटली, एंड दैट इज द रीजन वाई नवदा मैं बोल रहा था कि तुम्हें टाइप करना चाहिए, बिकॉज तुम्हारे आंसर्स लॉन्ग होते हैं, राइट? सो यू विल हैव टू रियली एक्सप्लेन कि कॉन्सिक्वेंस क्या है, कि अगर लेट से मैंने एक सीनियर, जैसे कि सुपरवाइजर लेवल के बंदे को नहीं दिया हुआ है, पॉसिबल है कि आदमी चोरी कर सकता है, पॉसिबल है कि कंपनी को लॉस हो सकता है. सी, डोंट जस्ट टॉक अबाउट व्हाट विल हैपन, बट हाउ डज दैट इम्पैक्ट द बिजनेस, राइट? क्योंकि कंट्रोल्स में देखो, ऑडिट रिस्क एंड कंट्रोल रिस्क, इन दोनों में डिफरेंस ये है कि ऑडिट रिस्क में हम ऑडिटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं कि वहां क्या ओवरस्टेट होगा, क्या अंडरस्टेट होगा. आई होप यू गाइस रिमेंबर दिस, दैट व्हेनेवर वी टॉक अबाउट ऑडिट रिस्क, नेवर एवर टॉक अबाउट बिजनेस रिस्क, कि यार उसका धंधा बंद हो जाएगा, उसके स्टाफ छोड़ के चले जाएंगे, उसके सप्लायर्स उसको काम नहीं देंगे, दोज आर ऑल बिजनेस रिस्क. आपका ऑडिट रिस्क इज वेयर यू हैव टू आइडेंटिफाई कि ओवरस्टेट हो जाएगा कि अंडरस्टेट हो जाए. बट व्हेन इट कम्स टू कंट्रोल्स, कंट्रोल्स में जो कॉन्सिक्वेंस है वहां आप लिख सकते हो. अब जैसे फॉर एग्जाम्पल, पेरोल का प्रोसेस नहीं है, मैंने कहीं रिकॉर्ड नहीं किया हुआ है, राइट? ये वाले में इससे एम्प्लॉयज पे कोई इंपैक्ट आ सकता है? यस बताओ क्या है राशि? सर, एम्प्लॉय के एम्प्लॉयर, एम्प्लॉय, एम्प्लॉय का बोलते हैं अभी. हाँ सर. एम्प्लॉय डिससैटिस्फैक्शन, मतलब उनको जितना पे बोला होगा उतना नहीं मिलेगा, या मे बी ऐसा कुछ. एग्जैक्टली. और ये तुम्हारा कंट्रोल का डेफिशिएंसी का कॉन्सिक्वेंस है कि अगर अगर आपने सही से रिकॉर्ड्स मेंटेन नहीं किया, इट इज पॉसिबल दैट यू मे नॉट बी पेइंग पीपल ऑन टाइम, यू मे नॉट पे देम, यू मे नॉट पे देम फुली. जस्ट वन सेकेंड, ऑफिस से फोन आ रहा है. हाँ जब हम लोग डेफिशिएंसी की बात करते हैं, टॉक अबाउट द इम्पैक्ट ऑन द बिजनेस कि एम्प्लॉयज को क्या हो जाएगा, क्या गवर्नमेंट तुम्हारे पीछे आ जाएगी, क्या सप्लायर्स तुम्हें काम देना बंद कर देंगे, क्या कस्टमर का गुडविल, जैसे कि हमारे पास में कॉमन इशू आता है कि सामान अगर टाइम पे नहीं गया तो, क्योंकि हमारे पास में प्रोसेस ही नहीं है कि जहां हम ट्रैक कर रहे हैं कि सामान कस्टमर के पास पहुंचा नहीं. देयर इज अ प्रोसेस वेयर सेल्स में होता है, सेल्स में हम कस्टमर से साइन लेते हैं कि भाई यू रिसीव्ड इट और नॉट, जीआरएन वाला काम, राइट? वैसा वाला. तो अगर हमारे पास में गुड्स जीडीएन है हमारे पास में, कि भाई हमने डिस्पैच किया है, वहां से उसने रिसीव किया है, अगर वो नहीं है तो देन इट इज क्वाइट पॉसिबल आपने किसी गलत आदमी को दे दिया था, एंड देन देर इज अ लॉस ऑफ गुडविल, राइट? सो देयर फॉर द स्ट्रक्चर, लाइक आई सेड एट द स्टार्ट ऑफ द लेक्चर, कि हमें क्या करना है, एक स्ट्रक्चर लेके चलना है. अगर वो स्ट्रक्चर नहीं होगा तो तुम पूरा, तुम ना भर भर के लिख दो पेपर एंड यू विल नॉट गेट एनी मार्क्स. सो द स्ट्रक्चर इज, पहले मैं आइडेंटिफाई करूंगा इशू क्या है. इशू है कि भाई कैमरा नहीं काम करता, या कैमरा पेटी कैश ड्रॉवर के ऊपर नहीं है. इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि भाई चांसेस है कि भाई पैसे चोरी हो सकते हैं, चांसेस है कि अगर चोरी हुई तो वो पकड़ा भी नहीं जाएगा, एंड कंपनी को फाइनेंशियल लॉस. नाइस, आ गया तुम्हारा एक मार्क. इधर तुम समझ रहे हो, इतना सारा लिखते हो तब जाके ऑडिट में एक मार्क आता है. जो लोगों को लगता है यार मैंने तो लिख दिया था कि भाई कैमरा नहीं काम कर रहा है तो चोरी हो जाएगी और मुझे पूरे मेरे एक मार्क मिलने चाहिए, नहीं, वहां चांसेस है कि तुम्हें हाफ ही मार्क मिलेगा. एंड ऐसी अगर हर जगह तुमने सिर्फ हाफ हाफ मार्क लिए और कहीं तुमने गलत आंसर लिखा, यू कैन सी कि तुम्हारा क्या हो जाता है, सीधा 50 के नीचे स्कोर आ जाते हैं, राइट? सो यू नीड टू मेक श्योर दैट वेर एवरीवेयर यू आर कॉन्शियस इन कलेक्टिंग योर मार्क्स. बड़ा ही गंदा पेपर है. पीपल हु स्टडी विथ मी दे नो दैट आई हैव ऑलवेज सेड दैट ऑडिट इज वन ऑफ द हार्डेस्ट पेपर्स. ऑडिट इज नॉट एन इजी पेपर, राइट? आपको बहुत उसमें मेहनत करनी पड़ती है. आई होप आई एम मेकिंग सेंस.
सर बोलो। एग्जाम किट व्हेन आई वाज गोइंग थ्रू एग्जाम किट आई हैव सीन इन एवरी टेस्ट ऑफ कंट्रोल एंड डेफिशिएंसी देयर इज एन हेडिंग गिवन टू अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम और अ टेस्ट ऑफ डायरेक्ट कंट्रोल्स सो वी डू वी नीड टू राइट द हेडिंग एवरी टाइम नहीं, और इट्स ओके यू डोंट हैव टू। तो ओके टेक्सटबुक क्या करता है, थोड़ा सा ब्यूटीफाई करने के लिए, एंड अगेन दे आल्सो आर डूइंग इट सो दैट यू स्टार्ट टू फाइंड सम सिमिलैरिटीज। सखी ओके ठीक है, गुड। सो स्ट्रक्चर हम करेंगे, इशू भले कॉपी पेस्ट कर लेंगे, तुमने सिनारियो से उठाया यहां पेस्ट कर लिया, एंड सीधा फिर हम उसको एक्सप्लेन करेंगे इसका इशू क्या है। इसका इशू क्या है, पैसे उड़ जाएंगे, लोगों को सैलरी नहीं मिलेगी, सप्लायर्स को टाइम पे पैसा नहीं जाएगा, कस्टमर को टाइम से सामान नहीं मिलेगा, तुम टाइम से परचेज नहीं कर पाओगे। ऑल ऑफ दीज आर दी कॉन्सिक्वेंस ऑफ द कंट्रोल नॉट वर्किंग। इसके वजह से बिजनेस में क्या इंपैक्ट होगा कि गुडविल चला जाएगा, एम्प्लॉय काम छोड़ के चला जाएगा, सप्लायर धंधा देना बंद कर देगा। दैट इज वेयर यू कंप्लीट योर आंसर। 1 मार्क, द रिमेनिंग 1 मार्क कम्स फ्रॉम योर रिकमेंडेशन। नाउ कई बार क्या होता है, यू वुड हैव सीन कि टेक्सटबुक में कई बार एक प्रॉब्लम के लिए 2 रिकमेंडेशन दे देते हैं, 3 रिकमेंडेशन देते हैं, सिमिलरली प्रोसीजर्स में भी 2-3, टेस्ट ऑफ कंट्रोल में 2-3। नहीं करना, फॉर एवरी वन प्रॉब्लम दैट यू आइडेंटिफाइड देयर इज 1 रिकमेंडेशन। वो उन्होंने टेक्सटबुक में क्यों दिया हुआ है, सो दैट यू गॉट मोर चॉइसेस टू वर्क विद, राइट। अगर अपने पास में ये इश्यू है तो हमारा क्या होगा रिकमेंडेशन, द कंपनी नीड्स टू एंश्योर दैट द कैमरा इज फिक्स अर्जेंटली टू अवॉइड द लॉस ऑफ कैश। एडिशनली सॉरी एडिशनली द कंपनी कैन सेट पासवर्ड्स और एडिशनल फिजिकल लॉक्स और मूव द कैश टू अ सेफ विच इज गाइडेड बाय पासवर्ड्स और अ फिजिकल गार्ड। नाउ दैट इज अ नाइस रिकमेंडेशन। सिर्फ इतना नहीं लिख देना कि भाई फिक्स कर दो कैमरे को, वो तुम्हारा 1 मार्क वाला आंसर नहीं है। अगेन पीपल थिंक कि मैंने बोला कि कैमरा टूटा हुआ है तो वहां चोरी हो सकती है तो कैमरा फिक्स कर दो। नहीं बॉस, आप इतने से इतना लिखोगे और आपको लगता है आपको 2 मार्क्स मिलेगा ऑडिट के पेपर में, अभी भी चांस ही नहीं है। तो आपका जो रिकमेंडेशन होना चाहिए उसको आपको इलेबोरेट करना है कि वो कंट्रोल काम कैसे करेगा। तो आपने कैमरा फिक्स करवा दिया, आपने वहां बोला कि भाई पासवर्ड भी सेट करो, फिजिकल लॉक्स लगा दो, सो दैट द रिकमेंडेशन इज फुलर। रिमेंबर, आप सिर्फ सामने वाले की गलती बताओगे, क्या वो आदमी खुश होगा? इफ समवन जस्ट कम्स एंड टेल यू, अरे तू ये भी गलत करता है, तू ये भी गलत करता है, ये भी गलत करता है, राइट, चल ये सही कर दे, ये सही कर दे, ये सही कर दे, विल यू बी हैप्पी और विल यू बी हैप्पियर व्हेन व्हेन द पर्सन सी कि तुम उसको ना लेकिन ऐसे फिक्स कर सकते हो, तुम ना ये भी कर सकते हो। डोंट यू थिंक द सेकेंड वन इज अ लॉट मोर नाइसर व्हेन यू थिंक अबाउट योर सेल्फ ऑल्सो? आई एम श्योर, राइट, आई एम श्योर दैट दैट्स एग्जैक्टली व्हाट द एग्जामिनर इज एक्सपेक्टिंग, कि भाई मैंने अगर पूछा हुआ है तो प्लीज मुझे अच्छा ले आंसर बना के दो, राइट। सो राशि, ओवर टू यू, बिकॉज ये टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स एंड यहाँ सबसे ज्यादा देखो, अब व्हेन वी टॉक अबाउट कंट्रोल्स तो एक तो हमने देख लिया कि भाई क्या है डेफिशिएंसी एंड रिकमेंडेशन। अब दूसरा जो पार्ट था वो तुम्हारा क्या था कि भाई आइडेंटिफाई करो कंट्रोल और उसको टेस्ट कैसे करते हैं। अब टेस्ट कैसे, अभी फर्स्ट वाला पार्ट है आइडेंटिफाइंग द कंट्रोल। अगेन क्या करना है आपको, वहां लिखा हुआ है कि भाई द पर्सन देर इज अ सुपरवाइजर हु क्रिएट्स अ शीट ऑफ ऑल द पेमेंट्स दैट ही मेक्स ऑन अ डेली बेसिस एंड दैट इज रिकनसाइल्ड एट द एंड ऑफ द डे एंड द सेम इज सेंड टू द हेड ऑफिस। ये लिखा हुआ है उसका कंट्रोल। अब ये तुम कॉपी पेस्ट कर लो एंड उसको लिंक कर दो कि भाई यहाँ ये जो सुपरवाइजर है वो परफॉर्मेंस रिव्यू कर रहा है बिकॉज उसने रिकंसिलिएशन करा हुआ है, राइट। तो तुम्हें लिंक करना है कि वो क्या है, तो तुमने ये वाला पार्ट जो है दिस पार्ट, ये तो तुमने कॉपी पेस्ट कर लिया वहां से, ये वाले अब उसका जो नेक्स्ट पार्ट है
दिस इज अगेन बाय द वे स्टिल आइडेंटिफाइंग द कंट्रोल, यू आर नॉट टेस्टिंग इट येट. आप अब इसमें डालोगे कि ये कौन सा कंट्रोल है, फ्रॉम द पापसी ये कौन सा एलिमेंट है, एंड देन यू विल राइट हाउ इट हेल्प्स रिड्यूस द बिजनेस रिस्क. राइट, यू विल हैव टू फोकस ऑन बिजनेस रिस्क कि भाई इससे एम्प्लॉय सेटिस्फैक्शन पे इम्पैक्ट नहीं होगा, सप्लायर्स को टाइम पे पैसे मिलेंगे, गुडविल खराब नहीं होगा, धंधा नहीं जाएगा. एक्सप्लेन करो कि ये कंट्रोल से क्या फायदा होता है. राइट, जब आप ये तीन चीजें करते हो कितना मार्क्स मिलता है? वन. एग्जैक्टली, वन मार्क. आई होप नाउ यू आर ऑल्सो अप्रिशिएटिंग अ लॉट मोर कि क्यों हमें सेक्शन ए में पूरे के पूरे 1.8 मिनट्स दिए हुए, तो हमें क्यों नहीं लेना चाहिए. राइट, क्योंकि अगर आपने वो पूरा टाइम वहां ले लिया तो आपका सेक्शन बी बैंड बजा देगा. सो बाय राइटिंग ऑल दीज थ्री थिंग्स आपने 1 मार्क लिए, एंड देन यू गो टू द टेस्टिंग. अच्छा, टेस्टिंग क्या होती है? इज टेस्टिंग इज ऑलवेज प्रोसीजर्स, एंड प्रोसीजर्स का हमारे पास में शॉर्ट फॉर्म क्या है? AEIORR. AEIORR. एक एक करके बताओ. सर मैं ही बोलूं? बोलो राशि, आई तो फॉर्म में हो तुम. सर ए इज फॉर द एनालिटिकल प्रोसीजर्स, ई इज फॉर इंक्वायरी, हाँ, आई फॉर इंस्पेक्शन, ओ इज फॉर ऑब्जर्वेशन, आर इज फॉर रिव्यू ठीक और रिकनसाइल. है. तो तुम्हारा जो आर आर है, रीपरफॉर्म एंड रिकैलकुलेट. ठीक है, तो तुम क्या करते हो, तुम कई बारी रीपरफॉर्म करते हो एक कंट्रोल को. एक कंट्रोल बोला गया है कि भाई जब भी सिस्टम में कोई डालता है एक क्वेरी, एक परचेज ऑर्डर नंबर, तो वो उसको थ्रो करेगा. करो रीपरफॉर्म, देखो कि अगर मैं उसके अंदर कोई डमी डमी अगर मैं ट्रांजैक्शन डालता हूँ, टेस्ट डेटा. एग्जैक्टली, थैंक यू मंथन. यूजिंग टेस्ट डेटा यू कैन डू इट. राइट, इफ यू डोंट हैव टेस्ट डेटा, यू पुट योर ओन डेटा इन एंड जस्ट सी डमी डेटा डालो उसमें, देखो वो प्रोसेस होता है कि नहीं होता है. राइट, हमने कई बार ये बोला हुआ है कि वहां कंट्रोल में दिया रहता है लिमिट्स है, लिमिट दिए हुए हैं कि भाई इतने के इतना तक लिमिट सुपरवाइजर करेगा, मैनेजर करेगा. देखो कि अगर मैं डाल रहा हूं एक ट्रांजैक्शन, उसमें क्या ये लिमिट के हिसाब से वो सुपरवाइजर के पास जाता है कि नहीं जाता है. कंट्रोल दिया हुआ है कि भाई जब भी कोई परचेज करता है तो जो सीनियर मैनेजर है उसके पास जाता है अप्रूवल के लिए. देखो क्या उसके पास जा रहा है. उसमें कंट्रोल में दिया हुआ है कि भाई जब भी ये थ्रेशोल्ड के नीचे आता है इन्वेंटरी का काउंट, तो ऑटोमेटिकली एक ऑर्डर चले जाता है सप्लायर को. देखो एक कि अगर मैंने उसके अंदर से इतना सारा मैंने बेच दिया है, सो आई रिकॉर्ड अ सेल्स का एंट्री, तो मेरी इन्वेंटरी नीचे चली गई. देखो कि ऑटोमेटिकली ऑर्डर जा रहा है सप्लायर को. सो लुक, ऑल ऑफ दिस इज व्हाट यू हैव टू राइट अबाउट. मैंने जितने भी तुम्हें बोले यही सारे तो कॉमन आते हैं कि नहीं आते हैं? मंथन, राशि, यही सारे हैं जो मैं तुम लोग को भी बता रहा हूँ कंट्रोल्स, और यही सारा है तुमको जो टेस्ट करना है. फिर यस सर. तो हमको कंट्रोल से तो बिल्कुल भी नहीं डरना है यार. कंट्रोल्स जस्ट लाइक प्रोसीजर्स, जस्ट लाइक ऑडिट रिस्क. एक बारी तुमने चार पांच अच्छे से ये आंसर्स कर लिए, अ गुड चंक ऑफ इट यू शुड बी एबल टू जस्ट राइट राइट बाय योरसेल्फ. लेकिन लिखना है, टाइप करना है, तब जाके बैठेगा. ठीक है, तो तुम्हारे पास में प्रोसीजर होगा टेस्ट ऑफ कंट्रोल में, एंड देन व्हाट आर यू चेकिंग फॉर. क्या आप उसके अंदर जो टेस्ट कर रहे हो, क्या उसके अंदर कोई एविडेंस आपको चाहिए, कि आपको वहां साइन देख रहे हो, अप्रूवल देख रहे हो, आप देख रहे हो कि भाई कोई एक्शन निकल के आ रहा है, एंड देन द आउटकम एक्सपेक्टेड फ्रॉम दैट.
कि भाई तुमने ये देख लिया कि हाँ भाई ये अप्रूवल करता है, चलो अब तुम्हारा टेस्ट कंप्लीट हो गया। दैट टेस्टिंग के टाइम पे यू विल रन द टेस्ट डेटा टू सी इफ देर इज दिस इनवॉइस गोइंग थ्रू, इफ इट इज नॉट गोइंग थ्रू इट इज इन द थ्रेशोल्ड, इफ इट इज नॉट गोइंग थ्रू और इफ इट हैज गॉन थ्रू एंड इट शुडंट हैव गॉन थ्रू द कंट्रोल इज नॉट वर्किंग। एंड नाउ जब कंट्रोल्स काम नहीं करते हो तो हम क्या करते हैं, जब कंट्रोल्स काम नहीं करते हैं तो क्या करते हैं हम लोग, चलो अगर कंट्रोल्स काम नहीं करते हैं, ओके रिकमेंड, वो तो चलो वो तो तुमको दिया होगा कि रिपोर्ट टू द हाँ मैनेजमेंट, रिपोर्ट टू द मैनेजमेंट, एंड इफ मैनेजमेंट इज इन्वॉल्व्ड इन दिस देन रिपोर्ट इट टू दोस चार्ज विद गवर्नेंस। शाबाश, वेरी गुड TCWG, राइट। एंड हमें ऑन एन ऑडिट पर्सपेक्टिव हमें क्या करना पड़ता है, सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स बढ़ाने पड़ते हैं, है ना, क्योंकि अगर आपका कंट्रोल्स काम नहीं करेगा तो आपका सबसे इमीडिएट जो स्टेप क्या होता है, दैट यू नाउ हैव टू डू मोर सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स। मेकिंग सेंस? गुड, लवली, थैंक यू सखी, यू आर ओके एज वेल? ओ आई कैन सी निष्ठा, ओके गुड। एंड शांतनु, शांतनु आई हैव नॉट सीन यू, शांतनु यू आर अनु मैम स्टूडेंट एज वेल? यस सर। ओके गुड, ऑलराइट ग्रेट। सो ये तुम्हारा हो जाएगा टेस्टिंग ऑफ कंट्रोल। एंड देखो यहां मैंने ना एक एडिशनल डाला हुआ है कि तुम हमेशा जब भी रिकमेंडेशन देते हो, दिस इज हाउ यू स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर ही तुमको फुल मार्क्स दिलाएगा कि जब भी आप डेफिशिएंसी की रिकमेंडेशन देते हो, आप लिखो कि क्या होना चाहिए, कौन करेगा और कितने ऑफ्टन होगा। जैसे कि अगर तुम बोलते हो कि भाई सुपरवाइजर को रिकनसाइल करना चाहिए, रिकनसाइल करना चाहिए तो क्या हो गया, कौन कर रहा है, सुपरवाइजर कर रहा है, हाउ ऑफ्टन इट विल बी डन, इट विल बी डन एवरी 15 डेज, एवरी मंथ। सो ट्राई करो कि तुम्हारा जो भी रिकमेंडेशन होता है ना, उसको तुम ये स्केलेटन में बिठा पाओ, बिकॉज ये स्केलेटन से तुम्हारे जो तीनों पार्ट्स चाहिए जिससे तुम्हारा फुल 1 मार्क मिलता है, वो कवर हो जाता है, ठीक है। सो दैट इज योर टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स एंड कंट्रोल्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा। नाउ द सेकेंड वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक विच आई वॉन्टेड टू कवर इज प्रोसीजर्स, राइट। ना प्रोसीजर्स में यू शुड ऑल नो कि ऑडिट का जो पेपर है वो प्रोसीजर से ही भरा हुआ है, चाहे हम अगर रिस्क की बात करें, कंट्रोल्स की बात करें, सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स की बात करें, ये सारे के सारे जो चैप्टर्स हैं दे ऑल हैव ट्रीटमेंट, दे ऑल हैव ट्रीटमेंट। एंड ये सारे ट्रीटमेंट में आपको जो करना है, दी एक्शन जिसको हम बोलते हैं ना कि एक्शन क्या लेना चाहिए, वो ये AEIOR है। आपको या तो एनालिटिकल प्रोसीजर करना चाहिए जो हम कंपैरिजंस करते हैं, आपको या तो किसी को पकड़ के एंक्वायरी करना चाहिए। टिपिकली हम एंक्वायरी किससे करते हैं, हम लोग आउटसाइडर से एंक्वायरी करते हैं कि क्या हम सप्लायर्स को पकड़ सकते हैं, क्या हम लॉयर को पकड़ सकते हैं, क्या हम कोई भी वैल्यूअर होगा उसको पकड़ सकते हैं। दीज आर ऑल पीपल दैट यू एंक्वायर फ्रॉम, बिकॉज अगर तुम मैनेजमेंट से जब एंक्वायर करोगे, मैनेजमेंट का रिस्पॉन्स इज द वर्स्ट फॉर्म ऑफ ऑडिट एविडेंस, थर्ड पार्टी से लेना है, राइट। तो एंक्वायरी आप करते हो, आप इंस्पेक्ट करते हो,
इंस्पेक्ट हमेशा आप चीजें फिजिकली को करते हो, जो फिजिकल हो, डॉक्यूमेंट है आप उसको इंस्पेक्ट करते हो, मशीनें पड़ी हुई आप उनको इंस्पेक्ट करते हो, राइट। देन कम्स योर ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्व आप करते हो कि भाई क्या ये प्रोसेस चल रहा है कि नहीं चल रहा है, जैसे इन्वेंटरी काउंटिंग, क्या वो प्रोसेस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आर पीपल फॉलोइंग ऑल द ऑल द इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस जो दिए हुए हैं इन्वेंटरी काउंट के लिए वो फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, राइट। तो आप ऑब्जर्व करते हो एंड देन कम्स योर रीपरफॉर्मिंग, अगर रिकंसिलिएशन करके दिया हुआ है तो रीपरफॉर्म कर लो, राइट। एंड देन कम्स योर रिकैलकुलेशन, रिकैलकुलेशन ट्रस्ट मी कैन बी योर सेवियर, क्योंकि ये रिकैलकुलेशन आपको हमेशा एक मार्क दिला सकता है इन योर प्रोसीजर्स एवरी टाइम। तो आपको दिया हुआ है डेप्रिसिएशन, रिकैलकुलेट कर लो, प्रोविजन का अमाउंट दिया हुआ है रिकैलकुलेट कर लो, मतलब कोई भी नंबर जहां तुम्हें लगता है कि न्यूमेरिकली यहाँ तो चैलेंज आ ही सकता है, उसमें हमेशा एक रिकैलकुलेशन का प्रोसीजर डाल सकते हो, एंड दिस इज वेयर योर इजी मार्क्स कम टू यू नो कम इन योर बास्केट। आराम से छोटा छोटा छोटे छोटे हर आंसर से दो तीन दो तीन दो तीन मार्क्स लेते रहो, बाय द टाइम यू डन विद द पेपर तुमने तुम्हारी 50 मार्क्स की जो रिक्वायरमेंट है वो निकाल ली। राइट, सो आई हैव पुट सम ऑफ द प्रोसीजर्स हियर, राइट, विच इज कास्टिंग ऑफ टोटल्स। नाउ टेल मी हाउ मेनी ऑफ यू हैव सीन दिस इन योर ऑडिट एविडेंस के आंसर में। थैंक यू राशि, थैंक यू मंथन, कि भाई हम लेजर्स को कास्ट करते हैं कंफर्म करने के लिए या बैलेंसेस को कास्ट करते हैं। कास्टिंग मतलब बेसिकली 10 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 10, हाँ 50 होते हैं, चलो वेरी गुड, एग्जैक्टली, थैंक यू नम्रता। नाउ आई अश्योर यू इफ यू गो थ्रू योर ऑडिट एविडेंस सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स वाले आंसर्स, ऑलमोस्ट एवरी आंसर हैज दिस। ऑलमोस्ट एवरी आंसर हैज दिस, तो हम क्यों नहीं करते हैं? हमको किसी ने थोड़ी मना किया है कि तुम इजी मार्क्स नहीं ले सकते हो, लो एकदम, क्यों हमें यू नो शर्म करना, अरे नहीं तो बहुत ज्यादा इजी है यार। ये तुमने डाल दिया कि भाई, एंड अगेन ये मैंने बहुत ही शॉर्ट में लिखा था, बट जैसे टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ है कि भाई यू कास्ट द टोटल्स ऑफ द लेजर्स और द बैलेंसेस टू कंफर्म द एक्यूरेसी, बिकॉज आपका प्रोसीजर तब तक कंप्लीट नहीं है जब तक आपने ये नहीं लिखा हुआ है कि आप क्या करने वाले हो। मैं एनालाइज कर रहा हूँ, इंक्वायर कर रहा हूँ, इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, ऑब्जर्व कर रहा हूँ, आपने वो लिखा, आप क्या चेक कर रहे हो, आप एविडेंस चेक कर रहे हो, एसेट चेक कर रहे हो, रिकंसिलेशन चेक कर रहे हो, लॉयर का लेटर चेक कर रहे हो, और इससे आप क्या एक्सपेक्ट आउटकम कर रहे हो, आर यू एक्सपेक्टिंग कि इसमें से आपको मिल जाएगा कि कोई अप्रूवल दिया हुआ था, अमाउंट मिल जाएगा आपको, यू नो टोटल मिल जाएगा आपको, राइट्स ओवर द एसेट मिल जाएगा, राइट right? ये सारी चीजें जिसको हम एक बड़े शॉर्ट वर्ड में इसको हम कर देते हैं, जिसको हम बोलते हैं असर्शंस। सो व्हेन एवर यू आर डूइंग एनी प्रोसीजर्स, एनी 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 प्रोसीजर्स, आप हमेशा हमेशा वहां असर्शंस चेक करते हो। आपका जो एविडेंस का काम है, जो सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स हम बोलते हैं, बिकॉज देखो अगर हमें ऊपर के बैलेंस शीट के लेवल पे ऊपर पे काम करना है तो वो तो हम कंट्रोल्स के थ्रू करते हैं ना, वहां हमें पता चल जाता है कि भाई कहाँ गड़बड़ है कहाँ गड़बड़ नहीं है, बट सब्सटेंटिव प्रोसीजर इज वेयर यू आर लुकिंग एट इंडिविजुअल ट्रांजेक्शंस, यू ट्राइंग टू फाइंड आउट कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, वो परचेज में क्या प्रॉब्लम है, ये सेल में क्या प्रॉब्लम है, वो पेरोल में क्या प्रॉब्लम है, राइट ऑफ में क्या प्रॉब्लम है, इन्वेंट्री काउंट इन्वेंट्री का जो टोटल है उसमें क्या प्रॉब्लम है, वेस्टेज में क्या प्रॉब्लम है, यू आर आइडेंटिफाइंग इंडिविजुअल ट्रांजेक्शंस, राइट। तो आपको क्या करना है कि आपका जो प्रोसीजर होगा इट विल ऑलवेज स्टार्ट विद द AEIORR, आप क्या ढूंढ रहे हो उसको, तो आप एविडेंस कौन से टाइप का ढूंढ रहे हो उसको, आप लॉयर से बात कर रहे हो,
और उससे आप कोई डॉक्यूमेंट मंगा रहे हो, या आप सप्लायर से बात कर रहे हो, आप उससे सर्कुलराइजेशन का रिस्पांस मांग रहे हो, बैंक से बैलेंस का कॉन्फर्मेशन मांग रहे हो, क्यों मांग रहे हो? सो दैट आपका असर्शन वो कंफर्म करे, राइट? अब असर्शंस, चलो मेरे बच्चों बताओ उसका शॉर्ट फॉर्म क्या है। पाको पे सर, राइट? नवदा, आई डोंट नो इफ दिस इज समथिंग दैट यू लुक्ड एट बिफोर। नवदा, शांतनु, नो सर, वी हैवंट। ओके गुड। सो आई विल एक्सप्लेन टू यू व्हाट डू वी मीन बाय पाको एंड पेसर, ठीक है? असर्शंस का मतलब पता है, चलो एनीवे, असर्शंस बेसिकली क्या होते हैं? असर्शंस आर ऑल दी असर्शंस आर ऑल दी एलिमेंट्स ऑफ योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, जैसे कि प्रेजेंटेशन, अक्यूरेसी, कंप्लीटनेस, कट ऑफ, क्लासिफिकेशन एंड अकरेंस। ये जो है, ये सारे के सारे जो असर्शंस हैं, ये है फॉर पीएनएल, ठीक है? मतलब जब भी मुझे बोला गया है कोई भी पीएनएल वाला आइटम, जैसे कि सेल हो गया, परचेज हो गया, इन्वेंटरी हो गया, राइट ऑफ हो गए मे बी, राइट, जो भी पीएनएल पे दिख रहा है, वो सारी सारी चीजों के लिए मैं ये नेचर या एट्रीब्यूट्स ऑफ द ट्रांजैक्शन में ढूंढ रहा हूं कि भाई अगर मैं रिकॉर्ड करता हूं तो क्या मैंने उसको प्रेजेंट सही से किया हुआ है, क्या मैंने उसको एक्यूरेटली रिकॉर्ड किया है एट द राइट अमाउंट, क्या मैंने उसको कंप्लीटली रिकॉर्ड किया हुआ है। ऐसा नहीं है कि मैंने 100 किलो मंगाया था तो मैंने 90 किलो रिकॉर्ड किया है, क्या मैंने सही पीरियड में किया है। मुझे आया था 31 मार्च को, मैं लेकिन बोर हो रहा था तो मैंने 1 अप्रैल की मार दी, क्या मैंने उसको क्लासिफाई सही किया हुआ है, नॉन करंट की जगह करंट है, करंट की जगह उसको बैलेंस शीट में डाल दिया या पीएनएल में डाल दिया। दीज आर ऑल क्लासिफिकेशन। सो रिमेम्बर गाइस, प्रेजेंटेशन क्लासिफिकेशन में फर्क ये हो जाता है, प्रेजेंटेशन इज लार्जली टू डू विद द ओवरऑल बैलेंस शीट, ओवरऑल पीएनएल, ओवरऑल नोट्स, एंड जहां तक एग्जाम में भी आता है ना, प्रेजेंटेशन लार्जली टू डू विद डिस्क्लोजर्स। तो जब भी तुम्हें प्रेजेंटेशन यूज करना है, ऑलवेज टॉक अबाउट डिस्क्लोजर है कि नहीं? तुमने ये देख दिया कि भाई डिस्क्लोजर इनकम्प्लीट है, डिस्क्लोजर नहीं दिया हुआ है, प्रेजेंटेशन नहीं है, खत्म, आ गया तुम्हारा 1 मार्क, राइट? तो प्रेजेंटेशन, अक्यूरेसी, कंप्लीटनेस, कट ऑफ, क्लासिफिकेशन एंड अकरेंस। अकरेंस का मतलब है क्या ये एक्चुअल में सेल हुई थी, क्या मैंने ये एक्चुअल में चीजें खरीदी है। तो आप जाके इनवॉइस चेक करते हो, आप जाके एसेट चेक करते हो, तब जाके पता चलता है कि हाँ भाई ये परचेस तो हुई है, क्योंकि जब तक आप एसेट नहीं देख लेते हो तो आपको कैसे पता चलेगा कि मैंने फर्जी नहीं डाल दिया है ये इनवॉइस और ये पीओ, राइट? सो दैट इज योर असर्शंस एट अ पीएनएल लेवल। देन कम्स योर असर्शंस एट ए बैलेंस शीट लेवल। अ बैलेंस शीट में सारी वही चीजें हैं जो तुम्हारे पीएनएल में है, अपार्ट फ्रॉम टू मेन डिफरेंसेस। व्हाट आर द टू मेन डिफरेंसेस? यहां तुम्हारे पास में कट ऑफ होता है, ठीक है? यहां तुम्हारे पास में कट ऑफ होता है, तो यहां तुम्हारे पास में एग्जिस्टेंस होता है कि क्या भाई वो एग्जिस्ट करता था उस दिन पे। सिमिलरली अकरेंस है तो यहां है राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस, राइट? तो राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस में मैंने दिखा दिया कि भाई मेरे पास में ये 10 मशीनें पड़ी है, जाके चेक करो टाइटल डीड वेदर दे बिलोंग टू यू, एंड इफ दे डोंट बिलोंग टू यू तो वो तुम्हारा एसेट होना ही नहीं चाहिए, तो तुम्हारी बैलेंस शीट में क्या कर रहा है, तुमने तो रेंट पर लाके रखा हुआ है, राइट? तो जब भी हम प्रोसीजर करते हैं, राइट, ये देखो मैंने अगेन इसमें भी डाला हुआ है कि क्या करना है, पहले AIORR डालो, फिर क्या चेक कर रहे हो तुम, एविडेंस चेक कर रहे हो, डॉक्यूमेंट चेक कर रहे हो, सप्लायर से बात कर रहे हो, बैंकर से लेटर मंगा रहे हो, कॉन्फर्मेशन मंगा रहे हो,
एंड देन इसके वजह से आपका कौन सा असर्शन कंफर्म हो रहा है? इज इट प्रेजेंटेशन, इज इट अक्यूरेसी, इज इट क्लासिफिकेशन, इज इट राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस? एंड बड़ा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाता है ये, बड़ा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाता है इफ यू डू दिस, राइट? तो एज लॉन्ग एज तुम ये स्ट्रक्चर फॉलो करोगे, यू विल फाइंड इट सुपर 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 इजी, सुपर इजी। ठीक है, तो मैंने ना यहाँ लिस्ट में ये मैंने 7 चीजें डाल के रखी हुई थी। अगेन मी बीइंग मी, लुकिंग फॉर इजी मार्क्स। आप कोई भी क्वेश्चन उठा के देख लो प्रोसीजर का, आपके पास में अगर कास्टिंग कास्टिंग वाला पॉइंट होता ही है, आपने कास्टिंग वाला पॉइंट डाल दिया 1 मार्क। अगर आपके पास में प्रोविजन, डेप्रिसिएशन, एनीथिंग लाइक दैट वेयर देयर कुड बी अ प्रॉब्लम विद कैलकुलेशन, रिकैलकुलेट करो। एंड अगेन डालना जरूरी है कि भाई आप क्या कर रहे हो, असर्शन एक्यूरेसी कर रहे हो आप, राइट? देन देयर आर टू प्रोसीजर्स दैट इज वेरी वेरी कॉमन। अगेन एक जो बुक से बाहर जाता है और एक है जो बाहर से बुक्स में आता है। अब जैसे कि आई वॉन्ट टू कंफर्म एग्जिस्टेंस, अब एग्जिस्टेंस कैसे होगी, क्योंकि मेरे पास में मेरे बैलेंस शीट पे लिखा है मेरे पास में 10 मशीनें हैं 1 करोड़ की। चलो ठीक है आपके पास में, बट एज एन ऑडिटर यू वॉन्ट टू स्टिल कंफर्म, तो आप क्या करते हो, यू विल गो टू दी फैक्ट्री एंड फिजिकली इंस्पेक्ट देम टू कंफर्म दी एग्जिस्टेंस। हो गया तुम्हारा 1 मार्क उधर, और यही आई एम श्योर तुमने देखे होंगे लाइंस दिए हुए उधर कि भाई फिजिकली इंस्पेक्ट, फिजिकली विजिट विजिट करेंगे फैक्ट्री को, टू फिजिकली इंस्पेक्ट द मशीन, टू कंफर्म द एग्जिस्टेंस, राइट? एंड देन वंस यू डन विद द फिजिकल विजिट, यू विल गो टू द बुक्स एंड कंफर्म इफ ऑल द मशीन्स आर देयर और नॉट। दिस विल हेल्प इन कंफर्मिंग कंप्लीटनेस। ये देखो 1 मार्क उसके लिए मिल गया एग्जिस्टेंस के लिए, 1 मार्क कंप्लीटनेस के लिए मिल गया। एक में आप फिजिकल से बुक्स में आ रहे हो, दूसरे में आप बुक से फिजिकल पे आ रहे हो, अंदर से बाहर, बाहर से अंदर। अगेन प्लीज आप एग्जाम किट ओपन करो, देखोगे आप, ये मैंने आपको एसेट के लिए बताया हुआ है, यही इन्वेंटरी के लिए हो सकता है, यही बैंक के लिए हो सकता है। बिकॉज आप क्या करते हो, आपने बुक्स में देखा कि भाई मेरे पास में बैलेंस है, अब मैं बाहर जाता हूँ और बैंकर को बोलता हूँ कि भाई मुझे तू कंफर्म करके कितना है मेरा बैलेंस। फिर मैंने बैंक से बोला कि भाई तेरे पास में जितने भी अकाउंट है वो दे मुझे, जितनी भी लाइबिलिटी है वो दे दे मुझे, और वो लेटर से अब मैं चेक कर रहा हूँ कि क्या मेरे बुक्स में सारे हैं कि नहीं है। एक में एग्जिस्टेंस आ गया, एक में कंप्लीटनेस आ गया, आगे 2 मार्क। सो हमने तो अभी तक सिनारियों को कुछ किया भी नहीं और 4 मार्क अपने पास में आ गए। फिर एक पांचवा इजी, पांचवा इजी, राइट? कंपेयर कर दो बैलेंसेस को, एनालिटिकल प्रोसीजर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपेयर करो, कंपेयर इट विद द प्रीवियस ईयर्स राइट ऑफ, प्रीवियस ईयर्स डेप्रिसिएशन, प्रीवियस ईयर्स पेरोल अमाउंट। आ गया तुम्हारा एनालिटिकल प्रोसीजर, अगेन एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली ओके, एंड यू विल सी इन द एग्जाम किट इट इज गिवन टू यू हर जगह। तो ये तुम्हारा हो गया पांचवा। एंड छठा, ये भी बहुत कॉमन है कि जहां चीजें समझ में नहीं आती है, इंस्पेक्ट द बोर्ड मिनट्स फॉर एडिशनल इंफॉर्मेशन। आ गया एक और नया तुमने वेरिएंट दे दिया कि भाई मुझे सिर्फ यहाँ वाणी, मैं बोर्ड मिनट्स भी चेक करता हूँ कि मुझे जैसे कि लॉयर का नहीं मिल रहा लेटर तुमको, तो बोर्ड मिनट्स देखो कि भाई उसमें हमने रिस्ट्रक्चरिंग के लिए कुछ एक्सपेंस डाल के रखा हुआ है, क्या हमने कोई लिटिगेशन के बारे में बात करी है, क्या हमने कोई रैम डाउन के बारे में बात करी है, क्योंकि यू नो तुमने एक एसेट आइडेंटिफाई करके रखा हुआ है जो IFRS 5 के अंदर तुमने उसको रखा हुआ है। चेक करो मिनट्स में कि बोर्ड वहां तुम्हारा मैनेजमेंट अग्री कर रहा है कि नहीं कर रहा है, उसको सेल करना है, कोई बायर्स ढूंढ रहा है कि नहीं ढूंढ रहा है। सो तुम समझ सकते हो कि तुमने यहां से ये 5-6 प्रोसीजर्स उठा लिए, हो गया तुम्हारा लाइफ सॉर्टेड। मेकिंग सेंस एवरीवन?
ओके गुड, थैंक यू नम्रता, थैंक यू सखी, थैंक यू मंथन, थैंक यू प्रतीक, व्हाट अबाउट अदर्स? ओके थैंक यू राशि, थैंक यू सियान, थैंक यू निष्ठा, व्हाट अबाउट शांतनु, व्हाट अबाउट नम्रता? चलो गुड, ओके नाउ दिस वाज टू डू विद द प्रोसीजर्स। नाउ एक लास्ट चीज है जिसके बाद में हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे एंड देन वी विल कम बैक एंड लुक एट सम ऑफ द सेक्शन बी क्वेश्चंस। ठीक है, तो लास्ट जो चीज मुझे बतानी थी वो थी ऑडिट रिस्क। All right. So, when we talk about audit risk, auditor का सबसे बड़ा risk क्या है? Misstatements, understatement, overstatement. Exactly. Misstatements, understatement, overstatement. ये सारी की सारी चीजें तुम्हारी हो जाती है when you exactly तुम्हारे पास में डिटेक्शन रिस्क होता है तुम्हारे पास में और कौन सा रिस्क होता है? कंट्रोल रिस्क। कंट्रोल रिस्क होता है, इनहेरेंट रिस्क होता है। एग्जैक्टली गुड। तो हम जब ऑडिट रिस्क की बात करते हैं, बट मैंने तुमको बताया था कि सबसे बड़ा व्हाट इज ऑडिट रिस्क। एग्जैक्टली, थैंक यू राजेश, is giving an inappropriate opinion, है ना? गलत opinion देना is your biggest audit risk. तो जब हमने वो figure out कर लिया है, then we need to come to the exam में, जब हमको बोला जाता है कि भाई audit risk क्या है और उसका response क्या होगा। तो जब हम लोग response की बात करते हैं, वो तो procedure ही है, वो change नहीं होता। बट जब हम रिस्क की बात करते हैं, वी नीड टू मेक श्योर दैट अगेन वी आर फॉलोइंग अ स्ट्रक्चर्ड मेथड। एंड व्हाट इज इट? कि तुम आइडेंटिफाई करो रिस्क में कि भाई कौन से असर्शंस इंपैक्ट हो रहे हैं। जैसे कि अगर अगर तुम्हारे पास में दिया हुआ है कि भाई ये इट्स अ न्यू बिजनेस एंड यू हैव एब्सोल्युटली जीरो आइडिया, तुम बोलो कि भाई क्योंकि तुम्हारे पास में इसका कोई बैकग्राउंड नॉलेज नहीं है, there is a very high likelihood that the assets will be overstated, overvalued, and the liabilities may be understated, undervalued, right? तो इससे क्या हो जाता है कि तुम्हारे पास में जो स्ट्रक्चर है वहां तुम्हारा हाफ अ मार्क तुमने आइडेंटिफाई किया रिस्क और उसका आइडेंटिफाई किया इम्पैक्ट ऑन द बिजनेस। सो योर रिस्क आंसर्स विल ऑलवेज बी टू पार्ट्स, मे बी थ्री पार्ट्स समटाइम्स इफ यू आर एबल टू आइडेंटिफाई the type of risk, right? But tumhara, what is the risk? Copy paste kar lo exam ke question se, and then uska impact kya hai on the audit, matlab kya ho sakta hai? Financials overstate ho sakti hai, understate ho sakti hai, right? Kaun sa part hai jo understate ho raha hai, overstate ho raha hai? Inventory ho sakti hai, property plant ho sakta hai, provision ho sakta hai, payroll ho sakta hai, right? So you will have to make sure पिक अप द लाइन जो तुम्हें लग रहा है रिस्क है, उसका इंपैक्ट फाइनेंशियल पे क्या होगा, जिसके वजह से क्या अंडरस्टेट ओवरस्टेट होगा, एंड वेर एवर पॉसिबल सी इफ देर इज अ वे टू आइडेंटिफाई कि दिस इज द इनहेरेंट रिस्क। जैसे कि भाई नेचर ऑफ द बिजनेस इज यू नो वेरी वॉलेटाइल है, तो अमाउंट कभी भी ऊपर नीचे हो सकते हैं, तो ये तो इनहेरेंट रिस्क है ना, राइट? वहां लोग कम है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं है, तो कंट्रोल रिस्क हो सकता है।
राइट, डिटेक्शन रिस्क नहीं हो सकता बिकॉज डिटेक्शन रिस्क इज ऑलवेज व्हाट यू गाइस डिसाइड. तो डिटेक्शन रिस्क नहीं होगा, बट इनहेरेंट और कंट्रोल रिस्क होता है. डिटेक्शन इज अ बाय प्रोडक्ट ऑफ कंट्रोल एंड इनहेरेंट ना, तो वो रिस्क नहीं होता, बट ये हो जाएगा तुम्हारा. तो ऑडिट रिस्क आइडेंटिफाई कर दिया, अब उसका तुमको प्रोसीजर डालना है. तो ये जैसे कि एनालिटिकल के लिए मैंने डाला हुआ है कि भाई कैलकुलेट द चेंज इन ईयर ऑन ईयर, स्टेट द बैकग्राउंड ऑन व्हाई यू बिलीव इट्स अ मिसस्टेटमेंट, आइडेंटिफाई व्हाई दिस कुड बी मिसस्टेटेड, एंड फाइनली वेयर इज द इम्पैक्ट. राइट, तो हम जब प्रोसीजर्स की बात करते हैं, हम बताएंगे भाई हम क्या करने वाले हैं. वही हो जाता है कि हमको एक्स्ट्रा स्टाफ लगाने पड़ेंगे, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन लगेगा, ज्यादा एक्सपीरियंस लोग लगेंगे, ज्यादा सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स करना पड़ेगा. राइट, ये वाला एविडेंस मंगाना पड़ेगा, वो वाला कंट्रोल देखना पड़ेगा. दैट इज योर रिस्पॉन्स. ये जो रिस्पॉन्स होता है ना, वो सबसे इजिएस्ट होता है लिखने में कंपेयर टू योर कंट्रोल्स एंड कंपेयर टू योर एविडेंस. यहाँ तुमने आइडेंटिफाई कर दिया है, उसके लिए तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा कॉमन चीज क्या है. सो यू दिस इज अ वेरी टेक्निकल क्लाइंट दैट यू हैव, एंड यू हैव गॉट वेरी लिटिल एक्सपीरियंस ऑन वर्किंग ऑन दिस टाइप ऑफ क्लाइंट. द बेस्ट आंसर इज ब्रिंग मोर एक्सपीरियंस पीपल, ब्रिंग पीपल हु वर्क इन दिस इंडस्ट्री. खत्म. मेकिंग सेंस गाइस? ओके गुड, थैंक यू थैंक यू थैंक यू, गुड. राइट, तो ये तुम्हारा हो गया ऑडिट रिस्क. अब हम लोग क्या करते हैं, लेट्स टेक अ क्विक ब्रेक. यू नो 11:35 हो रहे हैं, 11:55 तक वापस आते हैं, एंड देन वी विल स्टार्ट टू लुक एट सेक्शन बी. मैं बहुत ज्यादा देखो उस पे, बिकॉज लुक दिस इज दिस सेशन इज अबाउट फिक्सिंग हाउ यू आर राइटिंग दी आंसर्स. राइट तुम्हें ही करना है. तो मैं अगर क्वेश्चन भी उठा रहा हूँ, आई एम नॉट गोना डू द होल क्वेश्चन, बिकॉज उसको एक्सप्लेन करने करने में अपने को पूरा दिन निकल जाएगा. राइट, तो मैं उसमें से जैसे कि कोई कंट्रोल का क्वेश्चन लूंगा, उसमें से बोलूंगा देखो ये कंट्रोल है, अब इसका आइडियल आंसर क्या होना चाहिए वो हम बनाएंगे साथ में, और पीछे देखेंगे क्या आंसर है. राइट, तो लेट्स टेक अ ब्रेक एंड कम बैक बाय 11:55 प्लीज, थैंक यू. चलो जी, लेट अस स्टार्ट. मैं एग्जाम किट खोल लेता हूँ, 1 सेकेंड. ऑलराइट, तो ये अपनी कैपलिन की एग्जाम किट है, ठीक है. एंड मे बी विल स्टार्ट विद द ऑडिट रिस्क, है ना. तो ऑडिट रिस्क में ये सारे ऑब्वियसली एग्जाम क्वेश्चन ही है, तो मे बी वी कैन स्टार्ट विद मैकपाई, विच इज एनी वेज द मोस्ट रिसेंट. इफ यू लुक एट इट, सेप्टेम्बर डिसम्बर 2022 का ही है. राइट, तो लेस देन 12 मंथ्स ओल्ड. तो हम लोग ये वाला ले लेते हैं एंड वील सी हाउ टू गो अबाउट इट. ठीक है, क्या है पेज नंबर 83. ओके, ऑलराइट. हमारे पास में ये एग्जाम क्वेश्चन है, ठीक है. एंड लाइक वी ऑलवेज डू, हम सबसे पहले जाते हैं रिक्वायरमेंट में टू फिगर आउट व्हाट वी आर डूइंग हियर. तो आपके पास में फर्स्ट रिक्वायरमेंट है, एक्सप्लेन
the purpose of an audit engagement letter and list four items which should be included in an engagement letter. Now, is this a knowledge based or a scenario based question? Knowledge. Knowledge. तो हमने अगर अपनी टेक्स्ट बुक ठीक ठाक करी हुई है, डोंट वी थिंक कि हम ये चार मार्क्स बड़े कंफर्टेबली ले सकते हैं. एंड अगेन वी डोंट हैव टू राइट 10 थिंग्स हियर. बड़ा ही सिंपल सा है. एंगेजमेंट लेटर का पर्पस क्या है, वो स्कोप आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है. एंड व्हाट शुड बी इंक्लूडेड इन द एंगेजमेंट लेटर, तुम वो चार चीजें लिख दो उसमें कि तुमको क्या क्या चाहिए, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी उनकी, क्या होगी हमारी, क्या होगी, डाल दो तुम्हारा चार चीजें. डोंट पुट सिक्स बिकॉज यू थिंक कि मैं ज्यादा लिखूंगा, कोई एक गलत लिख दिया तो. नो, द एग्जामिनर इज एग्जैक्टली रिस्क ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग, क्योंकि नहीं होनी चाहिए. वही स्कोप आइडेंटिफाई करने में मिसअंडरस्टैंडिंग भी होनी चाहिए. वेरी गुड प्रतीक, वेरी गुड मंथन, लवली लवली लवली, वेरी गुड. राइट, तो हमने हमने क्या किया, वो चार चीजें लिख दी जो वी आर एब्सोल्युटली श्योर. दिस इज वेरी कॉमन प्रॉब्लम दैट हम क्या करते हैं, हम छह चीजें लिखते हैं उसमें से चार तो सही जाएंगी ना, क्यों एक्स्ट्रा टाइम वेस्ट करना है. ओनली राइट द फोर थिंग्स विच यू आर एब्सोल्युटली कॉन्फिडेंट अबाउट एंड दैट्स इट. ठीक है, तो अपने ये चार मार्क जेब में आ जाने चाहिए. ठीक है, चलो नाउ मूविंग ऑन. यूजिंग द टेबल बिलो, calculate the two ratios for both years to assist you in planning the audit of Magpie company. Wow! Likha hua hai. Formula mein nahi dikhana hai. Sirf kya karna hai? Apne ko fatafat apne calculator nikal ke nikalna hai ki operating margin dono saal ka kitna hai and payable period dono ka. Ye do mark bhi aa jane chahiye apne ko. Because ratios calculation to is the one of the easiest things that we can get. राइट, कैलकुलेट करना. एंड देन तो तुम्हारे पास में चार और ये दो छह मार्क्स आ गए. सो फ्रॉम द टोटल 20 मार्क्स दैट इज हियर, राइट, 20 मार्क्स दैट इज हियर, 6 मार्क्स तुम्हारे पास में जेब में होने चाहिए. व्हाट परसेंटेज इज दैट? अरे 30% आ गया ना तुम्हारे पास में, तुम्हारे पास में 30% आ गया. राइट, अब अपने को कितना चाहिए? अनदर 20%, अनदर 20%, दैट मीन्स अनदर 4 मार्क्स. एंड आपने यहां जो पास मार्क्स चाहिए वो निकाल ली है. राइट, क्या हम सिनारियो में जाके 4 मार्क नहीं निकाल सकते यार? इतना तो प्रेपरेशन हमको करके जाना चाहिए कि बाकी सब तो हमको आता ही आता है. वी नो व्हाट इज एन एंगेजमेंट लेटर, वी नो हाउ टू कैलकुलेट द रेशियो. अब आ जाते हैं रिस्क और रिस्पांस पे. इन्होंने क्या बोला हुआ है? यूज द इंफॉर्मेशन रेशियोज, डिस्क्राइब 7 ऑडिट रिस्क एंड एक्सप्लेन द रिस्पॉन्स. ठीक है, तो हमको पता है कि भाई जब भी रिस्क और रिस्पॉन्स आता है, 1:identify risk, 1:identify response, तब जाके तुम्हारे 2 मार्क्स पूरे होंगे. ठीक है, अब हम चलते हैं सिनारियो में. तो इन्होंने बोला हुआ है कि भाई 1st July यू आर द ऑडिट सुपरवाइजर एट क्रो. Just one second, Just one sec. So, अब हम लोग सिनारियो रीड करते हैं. ठीक है, सो ऑन फर्स्ट, इट्स 1st July, यू आर द ऑडिट सुपरवाइजर एट क्रो एंड कंपनी एंड आर फाइनलाइजिंग द प्लानिंग फॉर योर न्यू क्लाइंट Magpie. Now, please tell me, guys, please tell me, is this the first time you're seeing this? No.
हमने बहुत क्वेश्चंस देखे हुए हैं. एग्जैक्टली प्रतीक, हमने बहुत क्वेश्चंस देखे हुए हैं जहां हमें पता है कि अगर न्यू क्लाइंट है तो इंक्रीज डिटेक्शन रिस्क होता है. हमें पीछे का आइडिया नहीं होता है कि पिछली वाली बैलेंस शीट ओवरस्टेटेड थी, अंडरस्टेटेड थी, ओपनिंग बैलेंसेस में उसका इम्पैक्ट आएगा. तो आपने क्या किया, यहां से न्यू क्लाइंट मैगपाई उठा लो, वहां से कॉपी पेस्ट करके डाल दो और लिख दो न्यू क्लाइंट मैगपाई. इतना तुमने आइडेंटिफाई किया. अब इसको तुम एक्सप्लेन करोगे कि ये क्यों रिस्क है, क्यों रिस्क है ये, कौन से ये असर्शंस को इम्पैक्ट करेगा, कौन से बैलेंस शीट के पार्ट को इम्पैक्ट करेगा, कौन सा टाइप का रिस्क है, सब डाल दो इसमें. ठीक है, तो वंस यू हैव डन दैट, अब इसका रिस्पॉन्स भी हमारे पास में, हमने देखा हुआ है कि जब भी कोई न्यू ऑडिट होता है हमें ज्यादा प्रोसीजर्स करने होंगे, हमें ज्यादा एक्सपीरियंस स्टाफ डालना होगा. खत्म, हो गया तुम्हारे पास में 2 मार्क्स आ गए. तो नाउ फ्रॉम द 4 मार्क्स दैट वी नीडेड, ये 2 मार्क आ गए. अब अपने को और 2 मार्क लेना है. तो तुम सोचो, बिफोर इवन यू स्टार्टेड रीडिंग द क्वेश्चन, हमारे पास में 5 मार्क्स आ गए हैं. नाउ यू मस्ट बी थिंकिंग, अरे सर क्यों घड़ी घड़ी इसी चीज पे लगे हुए. द रीजन व्हाई, जब हम क्वेश्चन देखते हैं हम हो जाते हैं नर्वस कि अरे बाप रे इतना बड़ा सिनारियो, अरे ऑडिट रिस्क, अरे ये तो मुझे आता ही नहीं था, ये तो मैंने अच्छे से नहीं किया था, ये मुझे नहीं आता, वो नहीं आता. बट वी फॉरगेट कि इसमें कितना सारा तो हमें आता है. व्हाई आर वी फोकसिंग ऑन द थिंग्स दैट वी डोंट नो, वी नीड टू फोकस ऑन द थिंग्स दैट वी नो. So we know the engagement letter, we know how to calculate the ratios, we at least remember some of the most common risks. बस हो गया 50 मार्क, फिर डालो उसके बाद में जितना तुम्हें डालना है. हो सकता है 70 आ जाए, 80 आ जाए, who knows? ठीक है, चलो ये हो गया तुम्हारा फर्स्ट वाला. अब आते हैं, Magpie is a retailer of garden supplies, operates from 20 stores across the country, has employees 400 staff, very good. Audit manager has attended a meeting in the FD, has provided you with the following notes. Chalo, good. During the year, company spent 0.75 million refurbishing its stores to improve the customer experience. कुछ दिख रहा है यहाँ प्रॉब्लम? हाँ, कॉस्ट मतलब क्या दिख रहा है यहाँ? इट्स एन एक्सपेंस. ओके राजेश, इशू क्या हो सकता है यहाँ? कैपिटलाइज किया होगा। एग्जैक्टली. नाउ प्लीज टेल मी गाइस, हैव वी नॉट सीन अ सिमिलर सिमिलर सिनारियो बिफोर? क्या हमने ये टाइप का रिस्क पहले देखा है हमारे एग्जाम प्रिपरेशन में? यस यस एब्सोल्युटली यस, हमने ये देखा हुआ है. अब हमको सिर्फ क्या करना है, हमने ये वाला कॉपी पेस्ट करके वहां डाल दिया, वहां इसका हमने एक्सप्लेन कर दिया दैट देयर इज अ वेरी हाई चांसेस दैट दिस एक्सपेंस ऑन रिफर्बिशिंग कुड हैव बीन कैपिटलाइज्ड, दैट विल इंपैक्ट योर ओवरस्टेटमेंट और दैट विल इंपैक्ट योर एसेट्स, देयर बाय ओवरस्टेटिंग द वैल्यू ऑफ द एसेट्स. हो गया तुम्हारे 1 मार्क, राइट? दैट इज हाउ सिंपल इट कैन बिकम इफ यू हैव इवन डन ठीक ठाक सा प्रिपरेशन. क्योंकि ये भी बहुत कॉमन है, कैपिटलाइज हो जाता है एक्सपेंसेस. राइट, तो ये वाला इन्होंने कर दिया है पीपीपी में, जबकि हमको पता ही नहीं करना चाहिए था. तो यहां तुम डाल दोगे भाई ओवरस्टेटेड है. सिमिलरली नाउ इन एडिशन द कंपनी ऑल्सो इंस्टॉल्ड अ न्यू सेल सिस्टम. अगेन क्या प्रॉब्लम हो सकता है? क्या हो सकता है अगर कोई भी न्यू सिस्टम आता है तो? ओल्ड डेटा मे नॉट हैव बीन रिकॉर्डेड। एग्जैक्टली, एरर इन ट्रांसफरिंग द डेटा, एरर वाइल ट्रांसफर, वेरी गुड. ऑल्सो ऑल्सो वेरी वेरी मच पॉसिबल, प्रोसेस नहीं कर रहा है.
क्योंकि न्यू सिस्टम है, किसी ने देखा नहीं है कि मैं 100 रुपए डाल रहा हूँ तो 1,000 तो नहीं आ रहा, 10 तो नहीं आ रहा, हो गया तुमने डाल दिया, द डेटा मे नॉट बी प्रोसेस करेक्टली, देयर बाय इन्फ्लेटिंग द सेल्स और डिफ्लेटिंग द सेल्स, ओवरस्टेटिंग द सेल्स, अंडरस्टेटिंग द सेल्स, हो गया तुम्हारा एक और मार्क। तो तुम सोचो, और अभी तक तो हमने पूरा सिनारियो नहीं पढ़ा है, आ गए हमारे पास में पास मार्क्स, राइट? तो आप क्या कर रहे हो, यू आर गोइंग थ्रू द सिनारियो एंड यू आर कॉपी पेस्टिंग ऑल द इश्यूज दैट यू आर आइडेंटिफाइंग, ऑल द इश्यूज दैट यू आर आइडेंटिफाइंग, एंड जो इश्यू आपको सबसे अच्छे से एक्सप्लेन करने आता है उसको एक्सप्लेन कर देना बाद में। क्या बोल रहा हूं, समझ में आ रहा है सबको? गुड गुड। वेरी गुड, राइट? हमें जस्ट मेक श्योर करना है, थैंक यू शांतनु, शबाश, राइट? हमें मेक श्योर करना है कि हम जितना हो सके ना, तुमने इश्यूज भी सही सही आइडेंटिफाई कर लिया, एटलीस्ट आधा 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 मार्क तो आ ही जा रहा है तुम्हारे पास में, राइट? उसका इश्यू आइडेंटिफाई कर लिया, थोड़ा से लिख दिया, इससे क्या इंपैक्ट हो गया, आधा मार्क आ गया तुम्हारा, ठीक है? अच्छा, द सिस्टम इनेबल्स डेली सेल्स फ्रॉम ईच स्टोर्स टू बी ऑटोमेटिकली रिपोर्टेड टू द सेंट्रल फाइनेंस डिपार्टमेंट। अगेन यह प्रॉब्लम हो सकता है कि ऑटोमेटिक है, क्या कोई चेक कर रहा है, कुछ हो रहा है इसमें, इज देयर अ वे टू फिगर आउट इफ दैट इज करेक्ट और नॉट? आ गया तुम्हारे पास में एक और प्रॉब्लम। अच्छा, अभी आगे देखो, एज द सिस्टम इज फ्रॉम अ मार्केट लीडिंग प्रोवाइडर, इट वॉज नॉट फेल्ट नेसेसरी टू रन द ओल्ड सिस्टम। खुद ही बोल दिया कि भाई हमने कर दी है गड़बड़, हमने क्या कर दी है गड़बड़, बिकॉज आपने पैरेलल रन करके ये नहीं चेक किया है कि वेदर द डेटा इज बीइंग प्रोसेस्ड इन द सेम मैनर। तो अगेन, जो पहले वाले में किया था कि डेटा में भी इनकरेक्टेड, ओवरस्टेटेड हो सकती है, अंडरस्टेटेड हो सकती है, एक ही तुम्हारे पास में है जो तुम दो तीन जगह पे लगा सकते हो, ठीक है? अच्छा, नाउ कस्टमर्स आर एबल टू पे फॉर देयर गुड्स यूजिंग ईदर कैश और क्रेडिट कार्ड। बाप रे, क्या प्रॉब्लम है यहाँ, क्या प्रॉब्लम है यहाँ? चलो जल्दी, 1.8 मिनट्स है समझने में और लिखने में भी, क्या है यहाँ प्रॉब्लम? अरे म्यूट हो गया, नहीं, कैश है, एग्जैक्टली, थैंक यू नम्रता, कैश है, कैश हमेशा हो सकता है मिस अप्रोप्रिएट हो सकता है, एग्जैक्टली मंथन, डाल दो वो कैश, जहां आया डाल दो कि भाई मिस अप्रोप्रिएट हो सकता है, भले ही तुम कितने ही रिकंसिलिएशन चेक्स लगाओ ना, वो रिकंसिलिएशन से पहले लेके पैसे लेके उड़ गया तो देन व्हाट विल यू डू, राइट? सो देयरफॉर ये तुम्हारा रिस्क हो गया। अच्छा, फिर लोग क्या बोल रहे हैं, स्टोर मैनेजर जनरेट्स अ रिपोर्ट एट द एंड ऑफ द वर्किंग डे, स्टोर मैनेजर जनरेट्स अ रिपोर्ट फ्रॉम ईच रजिस्टर व्हिच कंफर्म्स द कैश टेकिंग्स, ठीक है? चलो एवरी डे वो करता है, शाबाश राजेश, वेरी गुड। क्या ये बिजनेस रिस्क है कि ऑडिट रिस्क भी हो सकता है? कौन बताएगा? मैं बोल रहा हूं कैश चोरी हो सकता है, कैश ये वाला, कैश वाला मंथन। सो राजेश, वाइल अगर ये कंपनी का पैसा चोरी हो जाता है, सो लॉस ऑफ मनी, लॉस ऑफ फाइनेंस, व्हाटएवर, दैट्स अ बिजनेस रिस्क। बट कैश अगर नहीं है और कैश हम लेकिन अकाउंट कर रहे हैं कि हाँ भाई मेरे पास में तो कैश इतना पड़ा हुआ है, जबकि साइड से तो आदमी ले गया है अपने जेब में डाल के, aren't we saying that we have overstated? Exactly, राजेश,
नहीं, अंडरस्टेटेड नहीं है, तुम्हारा कैश ओवरस्टेट होगा बिकॉज एसेट है। ये देखो, ये प्रिंसिपल याद रखो गाइस, प्रिंसिपल याद रखना, एसेट्स हमेशा ओवरस्टेटेड रहेंगे एंड लायबिलिटी तुम्हारी अंडरस्टेटेड रहेगी। दैट इज द प्रॉब्लम। कोई कंपनी नहीं चाहेगी कि उनकी एसेट अंडरस्टेट हो और लायबिलिटी ओवरस्टेट हो, कोई पागल नहीं है। ओके सो यहाँ तुम्हारे पास में बिजनेस आ गया कि व्हाइल यू मे थिंक कि भाई मेरे पास में ना कैश पड़ा है, लेकिन वो गलत है, चोरी हो गया था। राजेश, मेक सेंस? अच्छा, द कैश इज देन काउंटेड कंपेयर टू द रिपोर्ट सिंस द न्यू सेल्स सिस्टम वाज इंस्टॉल्ड। हेड ऑफिस नाउ रिसीव्स डेली कैश टेकिंग रिपोर्ट्स व्हिच हैव शोन एन इंक्रीज शॉर्टेजेस ऑफ कैश एट ईच स्टोर। फ्रॉड वन कुछ सेकेंड गाइस, भी है। मैंने अपने डॉटर का रूम खा गया हूं तो आ गई थी चुपचाप से। ओके सॉरी, तुम कुछ पूछ रहे थे क्या नम्रता, कि वो अनम्यूट हो गया था? नो चलो नाउ, सो व्हाट वी सेइंग इज कि यहाँ ऑलरेडी देखो उन्होंने आइडेंटिफाई किया हुआ है कि कैश शॉर्टेजेस हो रहे हैं, राइट? दीज डिफरेंसेस हैव नॉट बीन रिकनसाइल्ड। ओ हो, भाई साहब सामने से बोल रहे हैं, गलती भी कर रहे हैं और उसको सुधार भी नहीं रहे हैं। लिखो उस पे कि अगर नहीं कर रहे हैं, दिस विल अगेन इंपैक्ट योर कैश बैलेंसेस विच विल बी ओवरस्टेटेड इफ नॉट आइडेंटिफाइड इन टाइम। हम बिजनेस रिस्क बिल्कुल नहीं रखेंगे कि भाई इसको फाइनेंशियल लॉस है कंपनी को, हम सिर्फ उसे बोलेंगे कैश बैलेंस विल बी ओवरस्टेटेड, ठीक है? अच्छा, मूविंग ऑन, द कंपनी हैज अ नंबर ऑफ कॉर्पोरेट कस्टमर्स हु बाय गुड्स ऑन 90 डे क्रेडिट टर्म्स एंड द लेवल ऑफ रिसीव Receivables which are overdue payments has increased. अब इधर क्या होगा प्रॉब्लम, मुझे कोई बताए प्लीज। रिसीवेबल्स विल बी ओवरस्टेटेड बिकॉज रिटर्न ऑफ नहीं किया होगा बैड डेट्स। एग्जैक्टली, थैंक यू राशि। हम लोगों के पास में रिसीवेबल्स है जो बहुत ज्यादा ओवरड्यू हो रहे हैं, थैंक यू राजेश, तो ये इररिकवरेबल हो सकता है, तो तुम्हारे रिसीवेबल बैलेंसेस ओवरस्टेटेड हो सकते हैं, तुम्हारे जो राइट ऑफ हो सकते हैं, प्रोविजन फॉर राइट ऑफ है वो अंडरस्टेटेड हो सकते हैं। लिख दो, ये हो गया तुम्हारा एक और मार्क। सो इफ यू सी, 1 2 3 4 5 6 ऑलरेडी हमारे पास में 6 आ गए, राइट? उन्होंने लिखा हुआ है, देखो एफडी बोलते हैं कि भाई हमको नहीं करने का बिकॉज दिस इज द कॉमन इंडस्ट्री, बट नो, जो तुम्हारा एक्सपीरियंस है तुमको उस, सॉरी, तुम्हारा एक्सपीरियंस है उस हिसाब से करना है। अच्छा, फिर पेबल्स लेजर क्लर्क हैज कैरीड आउट सप्लाई स्टेटमेंट रिकंसिलिएशन ड्यूरिंग द ईयर एंड इन नंबर ऑफ इंस्टेंसेस सप्लाई हैज शोन अ बैलेंस ओइंग बाय द कंपनी व्हिच इज हायर देन द बैलेंस ऑन द लिस्ट ऑफ इंडिविजुअल सप्लायर बैलेंसेस। दीज डिफरेंसेस इंक्लूड एज अ रिकनसाइलिंग आइटम ऑन सप्लाई स्टेटमेंट बाय क्लर्क बट नो फर्दर वर्क हैज बीन डन। अब क्या है यहाँ, यहाँ क्या प्रॉब्लम हो गया है? सीनियर ऑफिशियल शुड परफॉर्म द रिकंसिलिएशन। ओके, चलो एक वो चीज हो गई, और क्या कर सकते हैं यहाँ? रिव्यू इश्यू है, ठीक है, रिव्यू, हाँ बट हम लोग देखो ऑडिट की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि मेरे बैलेंस शीट पे क्या प्रॉब्लम है। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कंट्रोल्स, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कि भाई मुझे क्या करना चाहिए था, बैलेंस शीट पे क्या प्रॉब्लम है? पेबल पेबल्स कुड बी इज अंडरस्टेटेड, अंडरस्टेटेड, पेबल इज अंडरस्टेटेड, एग्जैक्टली, थैंक यू राजेश। पेबल नहीं है ना अपना सही, क्योंकि हमको लग रहा है 100 रुपए, वो बोलता है 150 रुपए, हम डिफरेंस तो डाल तो देते हैं, कोई रिकनसाइल ही नहीं कर रहा है, राइट? सो अगेन यू हैव अ प्रॉब्लम, डालो इसको, लिखो। अच्छा, डिस्कवर्ड that soil relating to batch of plants with a cost of 0.1 million is contaminated. That means the plants may not be sold. Tests are currently being carried out to determine
कैन बी रिमेडेड और नॉट. चलो इधर क्या प्रॉब्लम है बताओ, व्हाट इज द रिस्क हियर? इन्वेंटरी इज ओवरस्टेटेड, स्लो मूविंग इन सम राशि, राइट? हमने ओवरस्टेट करके रखा हुआ है, हमने प्रोविजन नहीं किया हुआ है, हमने शायद डिस्क्लोज नहीं किया हुआ है, इसमें सब आ सकता है. 0.1 मिलियन है भाई, थोड़ी कोई आठाना चाराना है, राइट? 0.1 मिलियन है, राइट? हमारे डिस्क्लोजर होना चाहिए यहाँ, हमारे पास में प्रोविजन होना चाहिए हमारे पास में यहाँ, राइट? चलो गुड, ओके. देन द रिपोर्ट टू मैनेजमेंट issued following audit indicated a significant number of deficiencies noted in payroll cycle of the business. Again, payroll का हो सकता है कि भाई payroll time से नहीं जा रहा है वगैरह वगैरह. अब आ जाते हैं हमको इसका answer लिखना है, right? Now they told us already. ये उन्होंने clear किया हुआ है कि भाई देखो ये जो margins है ना, एक तो payables का है और एक ये margin है, ये दोनों ratio निकालना है. तो अगर उन्होंने हमको ये ratio निकालने को बोला हुआ है, कहीं ना कहीं they wanted us to use this information इन आवर आंसर. देयरफॉर जब हम लोग बात कर रहे हैं मार्जिन के अराउंड कि कहीं वहां से 50% से 60% हो गया या 40%, हाउ मच दैट इज, राइट? बट अगर वो हुआ हुआ है, यहाँ उन्होंने दिया हुआ है कि भाई देखो 50% है और 44% है, तो तुम चेक कर लोगे भाई इतना ही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है? एंड इट हैज गॉन अप, यू हैव टू चेक कि कैसे ऊपर चले गए, इज दैट करेक्ट और नॉट. तो वो तुम्हारे एग्जैक्टली कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालते हैं और उसको तुम कनेक्ट करते हो. द पॉइंट बीइंग, व्हाट पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इज, जब हम लोग अपने प्रोसीजर्स लिखेंगे, वी शुड आइडियली ट्राई एंड इनकॉर्पोरेट एक इसका इशू और एक इसका इशू. पेबल्स का तो हमने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ है, वो न्यूमेरिकल्स के साथ में कर लेना. मार्जिन का तुम्हारे कॉस्ट ऑफ सेल्स आ गया, इन्वेंट्री आ गया, ये सब में तुम डाल सकते हो. बट लिंक इट, दिस इज वेयर it is slightly tricky because you have to use the scenario, right? But again, humne so far jo bhi discuss kiya, kya tumhe ekdam hebrew lag raha hai, kya tumhe ekdam out of syllabus lag raha hai ye jo bhi humne kiya hai? No, everyone, kuch bhi humne jo discuss kiya ekdam out of syllabus, out of context laga? No. नहीं, राइट? अच्छा सॉरी. अब मुझे बताओ कि क्या हम जितना भी हमने डिस्कस किया, क्या हम थोड़ा बहुत उसमें से नहीं कर सकते? हाउ डिफिकल्ट इज टू मेक एन आंसर आउट ऑफ ऑल द थिंग्स दैट वी डिस्कस? नॉट एट ऑल. हैड यू जस्ट प्रैक्टिस 5 से लेके 7 क्वेश्चंस लिख के ऑफ ऑडिट, तुम्हारे पास में आधा से ज्यादा आंसर उसमें आ गया होता ऑलरेडी, राइट? मैं लिंकिंग की बात भी नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ यहीं से जो भी तुमको दिख रहा है वहां से कॉपी पेस्ट किया, उसको एक्सप्लेन किया, एंड यू आर डन, राइट? तो व्हाइल आई एम समवन हु सेज दैट ऑडिट इज वेरी डिफिकल्ट, बट इट इज ऑल्सो माई जॉब टू मेक इट इजी, एंड दैट इज वॉट वी आर डूइंग हियर, वी आर मेकिंग इट इजी. सो प्लीज अपनी लाइफ को हार्ड नहीं करो, प्लीज मेक श्योर करो कि जब तुम ऐसे वाले क्वेश्चंस करते हो, पहले तो सारे इजी मार्क्स, नॉलेज बेस्ड मार्क्स वो निकालो, सिनेरियो से उठा के ऑडिट रिस्क यहाँ डालो, उस पर एक्सप्लेन करो, और फिर रिस्पॉन्सेज अभी हम लोग साथ में देखते हैं, ठीक है? कौन से पेज पे होगा? 250 नंबर पे मे बी. ठीक है. नाउ ये तुम्हारा एग्जाम किट में जब हम लोग ये सारी चीजें देते हैं ना कि भाई की का मतलब क्या है कि भाई देखो दीज आर द की थिंग्स दैट यू नीड टू रिमेम्बर, बट तुम्हारा जो आंसर है वो यहां से शुरू हो रहा है, जिसमें तुम्हारे पास में एंगेजमेंट लेटर, लाइक यू ऑल सेड,
कि भाई ये रिस्क ऑफ एनी मिसअंडरस्टैंडिंग निकाल देता है, राइट। ये जो लेटर है वो आउटलाइन करता है नेचर ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, स्कोप ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। स्कोप इज अगेन अ गुड बज वर्ड दैट यू कैन यूज, राइट। अच्छा, अब ये सारे तुम ये देखो, ऑब्जेक्टिव, स्कोप, रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये चार पांच चीजें लिखने में कितना टाइम था, कौन से हम स्टैंडर्ड यूज करेंगे, हम कैसे काम करेंगे, मैनेजमेंट हमें क्या क्या देगा, राइट। कितना इजी था ये, ठीक है। अच्छा, रही बात तुम्हारी रेशियोज की, उन्होंने ऑपरेटिंग मार्जिन बोला था तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट डिवाइडेड बाय सेल्स, एंड पेबल्स तुम्हें बोला था तो तुम्हारे पास में पेबल्स डिवाइडेड बाय वॉट एवर दिस 10.9 इज, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड है या परचेजेज है, मैंने वो क्योंकि देखा नहीं बराबर से, वॉट एवर इट इज, तो तुम्हारे रेशियोज आ गए, राइट। तो उसका पेबल्स पीरियड आई थिंक कहाँ गया, ये 4.6 है और ये 1.8 है, और उसने कहा 50% और 44% किया हुआ है, तो गड़बड़ है। प्लस यहाँ ये 81 डेज है, 64 डेज है, राइट। तो यहाँ तुम्हारे पास में अगेन डिस्कनेक्ट है। तो अब तुम इफ यू लुक एट द लेंथ ऑफ द आंसर, आप जब एग्जाम में लिखते हो, एंड अगेन मैं किस बेसिस पे बोल रहा हूँ, जो मुझे मॉक्स आते हैं जब मैंने चेक किए हुए, वो ये चीज को ना दो लाइन में लिख देते हैं, इट्स अ न्यू क्लाइंट, वी डू नॉट हैव एनी बैकग्राउंड, नहीं लिख सकते हैं, आपको लिखना पड़ेगा। ये देखो आपने क्या किया, ये कॉपी किया है, मैकपाई इज अ न्यू क्लाइंट, आपने ये इश्यू आइडेंटिफाई किया। अब इश्यू से आपको क्या प्रॉब्लम है, एज द ऑडिट टीम इज नॉट फेमिलियर विद द पॉलिसीज ट्रांजेक्शन, देर इज एन इंक्रीज डिटेक्शन रिस्क। तो हमने बोला भाई जहां भी हम डाल सकते हैं ये टाइप के रिस्क हम डाल देते हैं, राइट। कि भाई हमको क्या इश्यू है, उससे क्या तुम्हारा टाइप ऑफ रिस्क में होता है, देर इज ऑल्सो लेस अश्योरेंस ओवर ओपनिंग बैलेंसेज डिड नॉट परफॉर्म, एंड दिस इज वेयर वी ट्राई टू यूज द बजवर्ड, देर इज अ वेरी हाई लाइवलीहुड दैट द बैलेंसेज कुड बी ओवर स्टेटेड और अंडरस्टेटेड, और वी कुड से द एसेट्स कुड बी ओवरस्टेटेड एंड द लाइबिलिटीज कुड बी अंडरस्टेटेड। हो गया तुम्हारा। अच्छा, अब रिस्पॉन्स क्या होगा, रिस्पॉन्स होगा क्रो एंड कंपनी शुड एंश्योर सूटेबली एक्सपीरियंस टीम, अगेन नथिंग न्यू, टेक्स्ट बुक में भी आपके पास है, एग्जाम किट में भी आप ये देख रहे हो, ऐसे क्वेश्चन 50 बार आ रहे हैं, राइट। इन एडिशन टाइम शुड बी गिवन टू द टीम मेंबर्स टू ऑब्टेन अंडरस्टैंडिंग, राइट। एंड लास्टली इंक्रीज द ऑडिट प्रोसीजर्स, सब्सटैंडिव ऑडिट प्रोसीजर का मतलब है सब्सटैंडिव प्रोसीजर। हो गया खत्म, मिल गए तुमको तुम्हारे 1 मार्क, इधर 1 मार्क, इधर 2 मार्क आ गए तुम्हारे जेब में। अब आ जाते हैं नेक्स्ट वाले में, आई एम नॉट गोना डू द फुल आंसर ना, बाय द वे I'll just pick up a few of them, ठीक है। अच्छा, PPE, PPE expenditure में year has spent 0.75 refurbishing. This expenditure has been recognized in the statement of financial position. There is a risk that some items of revenue expenditure may have been capitalized because we do not know कि 0.75 million जो है उसमें से कितना सारा कैपिटल नेचर का खर्चा था और कितना रेवेन्यू खर्चा था। बिकॉज रिफर्बिशिंग में क्या होता है, जस्ट सो यू नो, रिफर्बिशिंग में लेट्स से इट इज क्वाइट पॉसिबल कि उसके अंदर तुमने पुराना एक पार्ट निकाल के एक नया पार्ट डाल दिया, इट्स अ पार्ट, इट इज नॉट अ रिपेयर कि उसी को मैंने यू नो शोल्डर करके और रिपेयर कर दिया, मैंने नया पार्ट डाल दिया, राइट। तो उसकी फिर अब लाइफ बढ़ गई है, तो दैट कैन बी कैपिटलाइज, बट मैंने जहां रिपेयरिंग की भी है वो नहीं है। So therefore, you need to make sure that you write your answer in this manner. Risk है कि कुछ items हो सकते हैं जो revenue के हैं और जिसको capitalize कर दिया है। अब इससे problem हमें क्या है? This could mean that the PPE is overstated and expenses are understated. खत्म। आ गया आपका पूरा का पूरा 1 मार्क। क्या करेंगे इसके response के लिए? मंगाओ आप। Obtain a schedule of costs which have been capitalized. Review the supporting documentation because आपको सिर्फ मंगाना नहीं है, आप करने क्या वाले हो? So you will need to, या तो आप सीधा ऐसे भी लिख सकते हो, inspect the supporting documentation such as invoices,
to see if these are nature of the expense nature are the ones that needs to be capitalized. खत्म हो गया, पूरा इतना भी नहीं लिखोगे चलेगा कि schedule मंगाओ, सीधा हम जैसे procedure लिखते हैं, क्या procedure है, AEIORR, क्या मंगा रहे हो आप, मैं मंगा रहा हूँ schedule of cost, मैं मंगा रहा हूँ invoices, क्यों मंगा रहे हो, so that आप देख सकते हो कि भाई ये capital तो नहीं है, expenses तो नहीं है, हमारा खर्चा है किसी और का खर्चा, हो गया राइट right? तो ये हो गया तुम्हारा पीपीई. चलो न्यू सिस्टम, अगेन वेरी कॉमन ड्यूरिंग द ईयर अ सेल सिस्टम इंस्टॉल बट नॉट नेसेसरी, पूरा तुमने वहां से कॉपी पेस्ट कर दिया, ठीक है. ओपनिंग बैलेंसेस फ्रॉम द ओल्ड सिस्टम मे नॉट हैव बीन ट्रांसफर्ड, एरर्स कुड हैव रिजन विद द ऑपरेशन रिजल्ट, जिसके वजह से सेल्स एंड रिसीवेबल्स मे बी मिसस्टेटेड. वी आर नॉट श्योर कि वो ओवरस्टेटेड है अंडरस्टेटेड है. तो जब भी हम श्योर नहीं होते, अगेन दिस इज अगेन पीपल मेक अ मिस्टेक हियर, व्हेन वी आर नॉट श्योर कि यहाँ पॉसिबल है कि अंडरस्टेट भी हो सकती है ओवरस्टेट, क्योंकि न्यू सिस्टम है ना, तो आप मिस्टेट लिखोगे. वैसे जहां भी पॉसिबल होगा आपको क्लियर आइडेंटिफाई करना है ओवरस्टेट है अंडरस्टेट है, बट इफ यू कैन नॉट जस्ट से मिस्टेट, ठीक है. अच्छा अब क्या करेगा, ऑडिटर शुड डॉक्यूमेंट द सिस्टम, test the system, also perform substantive procedures on opening balances and have been correctly transferred from the old system. अब ये तुम्हारा एक procedure हो गया, done. ये तुमने लिखा और तुम्हारा एक mark आ गया. If you remember, I just said ना कि कई बार लोग दो दो देते हैं. This is the second one. Discuss with the FD whether there were any issues, new system in operation may give rise to misstatement of finance. This is the second one. आप ऊपर वाला लिखो ना एंड यू डन. राइट, मूविंग ऑन टू कैश शॉर्टेजेस. ये देखो वहीं से कॉपी किया हमने, डेली कैश टेकिंग्स रिपोर्ट सेंड टू ऑफिस शोज इंक्रीज कैश शॉर्टेजेस नॉट हैव बीन इन्वेस्टिगेटेड, देयर इज अ कैश शॉर्टेज व्हिच विल कुड बी मटेरियल. There is an increased control risk. Internal controls become अच्छा ठीक है, तो उन्होंने आगे कुछ और ही ले गया आगे, बट यहाँ हम डालेंगे there is a very high likelihood that the cash balances are overstated or understated, whatever, or misstated. ठीक है, तो यहाँ तुम discuss करो कि भाई ये fraud तो नहीं हो रहा. The audit team must also apply skepticism throughout the audit, recognize if any frauds are there, extend the procedures. तो तुमको फर्स्ट वाला लिखो या सेकंड वाला लिखो, दोनों चलेगा. राइट, अच्छा मैं रिसीवेबल्स पे नहीं जाता हूं, मैं आता हूं उस पे जहां अपने को वो इनकॉर्पोरेट करना है रेशियो, जैसे ये सप्लाई स्टेटमेंट पे, क्योंकि हमने पेबल्स की बात की थी. द पेबल्स लेजर क्लर्क हैज कैरीड आउट सप्लाई स्टेटमेंट रिकंसिलिएशन, एंड अगेन तुम देख लो तुम्हारा आधा मार्क तो तुम्हें सिर्फ वहां से कॉपी पेस्ट करने में मिल रहा है. Right, is owing statement is higher owing the company is shown on the list. Okay, differences have been included in items rather than being investigated. In addition, the payable period has decreased from 81 to 64 days. Right, उन्होंने आगे लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ है. तो यहाँ आप लिखोगे there is a likelihood, there is a chance that the suppliers' balances are understated. क्योंकि आपके रिकंसाइलिंग आइटम्स आपने इन्वेस्टिगेट नहीं किया था, आप लिखोगे. ठीक है, रिव्यू द रिकंसिलिएशंस, डिस्कस लेजर व्हाई इट हैज बीन, व्हाई दे हैव बीन इंक्लूडेड और रादर देन इन्वेस्टिगेटेड. तो ये हो गया फर्स्ट. फिर हो गया दूसरा, परफॉर्म अ रिव्यू आफ्टर डेट परचेज टू सी इफ एनी रिलेवेंट करंट ईयर आइटम्स आर देयर, इफ एनी अग्री देम टू द अक्रूवल्स लिस्टिंग. दैट इज नाउ अगेन दिस इज द प्रोसीजर विच यू मे फाइंड हार्ड टू रिमेंबर, बट ये वाला फर्स्ट वाला तो कर सकते हैं ना हम, तो फर्स्ट वाला प्रोसीजर लिख लो, हो गया. बिकॉज कई सारी जगहों पे आप अच्छा सॉरी यहाँ नीचे दिया हुआ है ना, ये देखो वही वाले का, देयर इज अ रिस्क दैट कट ऑफ इज नॉट देयर, ट्रेड पेबल्स कॉस्ट ऑफ सेल्स आर ऑल बीइंग अंडरस्टेटेड. लाइक आई सेड, जब भी एक्सपेंस होगा जब भी लायबिलिटी होगी अंडरस्टेटेड होती है. तो तुम्हारे पास में ये जो मार्क्स लेना है ना गाइज, नहीं है डिफिकल्ट अगर आप ये स्टेप्स फॉलो करोगे. राइट, इन्वेंटरी वैल्यूएशन भी हमने डिस्कस किया था. अच्छा कई बार तुम देखोगे कि उन लोग स्टैंडर्ड्स को भी लाते हैं कि भाई क्या ये स्टैंडर्ड के हिसाब से हुआ है कि नहीं हुआ है,
डाल देना जो तुमको स्टैंडर्ड्स याद है कि भाई प्रोविजन है, तो देखना है कि भाई IS-37 के इन लाइन है कि नहीं है। अगर तुम्हारे पास में प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, इंटेंजिबल एग्जैक्टली इंटेंजिबल का डाल सकते हो तुम कि भाई वेदर उसने IS-38 के हिसाब से किया है कि नहीं किया है। प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट वेरी कॉमन, IS-16 के हिसाब से किया है कि नहीं किया हुआ है, राइट? तो जहां भी तुम्हें लगता है कि तुम थोड़ा बहुत अपना शो ऑफ कर सकते हो, लेकिन कंफर्म शो ऑफ है, मतलब ऐसा नहीं कि हवे में, कर लेना, ठीक है? चलो अब आते हैं तुम्हारे मार्जिन पे। लगे सेट, क्योंकि उन्होंने वहां दिया हुआ था, आई न्यू फॉर अ फैक्ट, बाय द वे मैंने यार आंसर नहीं किया हुआ पहले, बट आई न्यू फॉर अ फैक्ट कि उन्होंने ये दोनों डालना ही डालना है। एंड यहाँ है तुम्हारे पास में पेबल्स को भी यूज किया है, एंड यू कैन सी यहाँ भी किया हुआ है। सो द कंपनीज ऑपरेटिंग मार्जिन हैज रिड्यूस फ्रॉम 4.6 टू 1.8। अच्छा सॉरी, वो ऑपरेटिंग था और ये ग्रॉस प्रॉफिट है, ओके। एंड ग्रॉस प्रॉफिट हैज इंक्रीज फ्रॉम 44 टू 50। गड़बड़, एक मार्जिन आपका कम हो रहा है, दूसरा मार्जिन आपका बढ़ कैसे रहा है? व्हाट इज हैपनिंग, राइट? सो देयर इज अ क्लासिफिकेशन रिस्क हो सकता है कि तुमने सेल्स की जगह पे ओवरहेड्स पे डाल दिया है, मीनिंग कॉस्ट ऑफ सेल्स इज अंडरस्टेटेड एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट आर ओवरस्टेटेड। अगेन क्लासिफिकेशन को लेके भी आप कई बार ही अपने मार्जिन वाले जो आंसर होते हैं ना बना सकते हो, क्योंकि देखो अगेन ये कॉमन है कि तुम्हारे मार्जिन जो है वो ज्यादा घूम रहा है, ये ज्यादा नहीं घूम रहा है, वो 10 से 20 हो गया लेकिन ये 10 से 11 ही हुआ है, क्लासिफिकेशन डाल दो। हो सकता है कि एक्सपेंसेस को बराबर से क्लासिफाई नहीं किया, इसलिए वहां ज्यादा इंपैक्ट आ गया, यहाँ ज्यादा इंपैक्ट नहीं आया। दीज आर योर कॉमन वन गाइज, कॉमन वंस, राइट? एंड देखो मैं जैसे बोलता हूँ एनालिटिकल प्रोसीजर डाल दो, कंपेयर द क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट बिटवीन कॉस्ट ऑफ सेल्स ओपेक्स एंड कंपेयर विद प्रायर ईयर टू इंश्योर कंसिस्टेंसी एंड इन्वेस्टिगेट एनी डिफरेंसेस। हो गया तुम्हारे पास में, एक तुमने डाल दिया और हो गया तुम्हारा 1 मार्क आ गया, ठीक है? सो इफ यू लुक एट द मार्किंग स्कीम, लुक 1 मार्क एक्सप्लेन पॉइंट 4 मार्क्स, रेशियो सिर्फ और सिर्फ तुमने रेशियो किया 2 मार्क, 6 मार्क तो अपने जेब में दे। लुक एट दिस, कोई भी, हमने इस सारे डिस्कस किए थे, क्लाइंट भी डिस्कस किया, पीपी भी किया, सेल्स भी किया, कैश भी किया, राइट, रिसीवेबल्स का किया, स्टेट पेबल्स का किया था, इन्वेंट्री का किया था, सिर्फ ये प्रायर ईयर मैनेजमेंट रिपोर्ट पे मैंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, और ये मार्जिन्स का किया। डू वी स्टिल थिंक दैट ऑडिट रिस्क इज वेरी डिफिकल्ट टू आंसर? नो नो, शाबाश, वेल डन, गुड, कॉन्फिडेंस दिखाओ यार, बोलो यस, आराम से होगा, अभी तो करना ही है। 20 में से 10 नहीं, 20 में से 16 मार्क लेके आएंगे हम लोग, राइट? डरना नहीं है ऑडिट पेपर से। चलो गुड, अब आ जाते हैं नेक्स्ट वाला, ऑडिट रिस्क हो गया। एनीवन हैज एनी क्वेश्चंस हियर? चलो ग्रेट, अब चलते हैं नेक्स्ट नेचर ऑफ क्वेश्चन। कौन से पेज पे था वो? 7 पे। कंट्रोल्स पे करना है कि प्रोसीजर्स पे करना है? कंट्रोल्स पे कर लेते हैं राशि का दिल रखने के लिए। चलो फर्स्ट वाला ही उठाते हैं, डेली उठा लेते हैं, डेली उठाते हैं। ये 108 पेज बोल तो रहा है लेकिन ये 158 पे होगा मुझे लग रहा है। क्वेश्चन नंबर क्या था सर? 218 होगा या 208 ऐसे कुछ होगा।218? ओके थैंक यू राजेश। चलो जी,
राइट सर, कैन यू टेक परचेजेस या सेल्स वाला क्वेश्चन? परचेज ये या सेल, पेरोल वाला है। हाँ पेरोल पेरोल। वाला है, ठीक हाँ है। पता है तुम्हें कौन सा है, परचेज और सेल वाला? तुम्हें ढूंढू? तो बाद ही रहेगा सर। हाँ चलो, सेल वाला मिल गया, ठीक है। सेल्स वाला आ गया अपने पास में, सेल्स भी है और पेरोल भी है, दो सिस्टम, और बैंक भी है। कि और ढूंढो कोई, सेल्स, नॉन करंट एसेट्स, चलो ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। इसमें सेल्स भी है और नॉन करंट एसेट्स भी और परचेजेस भी है, चल जाएगा ये? चलो हाँ सर, परफेक्ट। गुड, ठीक है। नाउ लाइक एवरी टाइम हम क्या करते हैं, सबसे पहले जाते हैं रिक्वायरमेंट में, ढूंढने के लिए कि हमारे पास में कुछ इजी मार्क्स है कि नहीं है, राइट। सो व्हाट डू वी डू, वी कम हियर एंड वी लुक एट द रिक्वायरमेंट इन ऑर्डर टू ऑब्टेन ब्ला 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 ब्ला, इन ऑर्डर कैन नॉट प्लेस कंप्लीट रिलायंस ऑन सिस्टम्स, इन एडिशन टू परफॉर्मिंग टेस्ट और कंट्रोल्स, आइटम मस्ट ऑल्सो परफॉर्म प्रोसीजर ड्यू टू लिमिटेशन। सबसे पहले डिस्क्राइब द लिमिटेशंस ऑफ इंटरनल कंट्रोल्स, इन्होंने खुद ही लिख दिया है, यू डू नॉट नीड टू रिफर। तो क्यों हम बड़ा ही प्यारा सा सिंपल सा चार लाइन का आंसर नहीं लिख सकते यहां? एग्जैक्टली, कलूजन हो सकता है, ह्यूमन एरर हो सकता है, बाईपासिंग हो सकती है, इनएफिशिएंट कंट्रोल्स हो सकते हैं, इंटेग्रिटी का इश्यू हो सकता है, मतलब द लिस्ट कैन गो ऑन। बिकॉज देखो क्या है ना, आपने सोचना क्या है कि भाई लिमिटेशन ऑफ कंट्रोल्स है, कंट्रोल्स कौन से होते हैं, पापसी होते हैं, तो पॉसिबल है कि रिव्यूज नहीं हो रहा है, पॉसिबल है कि आपने कंट्रोल्स अच्छे से डिजाइन नहीं करे हैं, पॉसिबल है कि कल्यूजन हो रहा है, पॉसिबल है कि वहां आपके पास में मैनेजमेंट है वो बाईपास करती है, इंटेग्रिटी नहीं है, मतलब यू कैन गो ऑन एंड ऑन राइटिंग, राइट। पर अपने को क्या चाहिए, सिर्फ चार चाहिए। अगेन डू नॉट मेक द मिस्टेक कि मैं पांच लिख लेता हूं, छह लिख लेता हूं, जो भी अच्छे होंगे उसके मार्क्स मिल जाएंगे। नो, यू राइट ओनली फोर, बहुत टाइम बच जाता है एंड में, आंसर्स रीड करके हो जाता है, तब तुम्हें लगता है कि नहीं यार मैं एक आधा पॉइंट डाल, तब डाल देना। डोंट राइट एक्स्ट्रा एट द कॉस्ट ऑफ नॉट राइटिंग वॉट यू सपोज टू राइट, ठीक है। तो ये चार मार्क्स मिल गए हमें, अब आ जाते हैं नीचे, और इन्होंने बोला हुआ है, और उन्होंने मुझे बोला हुआ है आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई एंड एक्सप्लेन एट डेफिशिएंसीज, ठीक है, एंड रेकमेंडेशंस। एक जगह पे हम लिखेंगे कि पापसी नहीं है और दूसरी जगह पे पापसी लगाना है, कौन करेगा, कब करेगा, कैसे करेगा, बस हो गया तुम्हारा रेकमेंडेशन, राइट। रेकमेंडेशन इज ऑलवेज एंड ऑलवेज व्हाट विल बी डन, हु विल डू इट, एंड इफ पॉसिबल हाउ ऑफ्टन इट विल बी डन, ये डालना है आपको। एंड व्हाट विल बी डन में हमेशा आइडेंटिफाई करो फ्रॉम द पापसी, कि इसको रिव्यू होना चाहिए, रिकनसाइल होना चाहिए, कैमरा लगाना चाहिए, फिजिकल कंट्रोल होना चाहिए, सेग्रीगेशन होना चाहिए, इंफॉर्मेशन सिस्टम्स, वैलिडेशन सॉफ्टवेयर वगैरह वगैरह, अप्रूवल होना चाहिए, कौन करेगा अप्रूवल, सुपरवाइजर करेगा, सीनियर मैनेजर करेगा, हाउ ऑफ्टन इट विल बी डन, फॉर एवरी चेक दैट कम्स इन, फॉर एवरी पेमेंट ओवर 10,000, राइट। तो वो रेकमेंडेशन तो तुम्हारा इजी होता है, उसको तो तुम्हें मार्क्स निकालना ही है गाइस, बट लोग क्या करते हैं ना, एक लाइन में लिख देते हैं, उनको लगता है हो गया, नहीं, तुमको ये तीनों चीजें लिखनी है, क्या करने वाले हैं, कौन करेगा, कितनी बारी होगा, प्लीज गाइस डोंट फॉरगेट, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं कंट्रोल डेफिशिएंसी। अब कंट्रोल डेफिशिएंसी में मैंने क्या बोला था, हमें क्या करना है, व्हाट इज माय स्ट्रक्चर, क्या है मेरा स्ट्रक्चर, टू फाइंड आउट डेफिशिएंसी एंड देन उसका बिजनेस इम्पैक्ट। उसका तो क्या क्या प्रॉब्लम क्या है कि भाई कैमरा नहीं है, कैमरा नहीं है तो उससे क्या हो सकता है कि भाई अनऑथराइज लोग एक्सेस कर सकते हैं,
लोग पैसे चोरी कर सकते हैं, जिसके वजह से कंपनी को फाइनेंशियल लॉस हो सकता है, जिसके वजह से कंपनी के इन्वेंट्रीज चोरी हो सकते हैं या मिसयूज हो सकते हैं, मिस अप्रोप्रिएट हो सकते हैं. हो गया तुम्हारा 3 पार्ट, डन, दैट्स इट. वन सेकेंड. राइट, सो गाइस, वेरी वेरी सिंपल. नाउ इसको हम अब क्या करेंगे, अब जाएंगे वापस से हम हमारे रीड करने जाएंगे. ठीक है, चल आ जाते हैं. सो सिनेरियो रिलेट्स टू रिक्वायरमेंट्स. सो ऑन 1 जुलाई, पोमेरियन इज अ मैन्युफैक्चरर ऑफ फिजी ड्रिंक्स, ऑपरेट्स अक्रॉस द कंट्री. कंपनी इज योर एंडेड योर ऑडिट सुपरवाइजर. यू आर रिव्यूइंग एक्सट्रैक्ट्स फॉर इंटरनल कंट्रोल डॉक्यूमेंटेशन. क्या हो रहा है अब सिस्टम्स में? सेल्स. All new customers are required to pass suitable credit checks. Upon passing the credit checks, customers are set up in the customer master file and a credit limit is set by sales director. Right? The credit limits are only then changed when a customer requests an increase. Problem hai ya koi? कोई प्रॉब्लम है? यस सर. क्या प्रॉब्लम है? बड़ी वाली प्रॉब्लम क्या है? प्रॉम्प्ट पेमेंट ऑफ डेट्स नॉट बी रिसीव्ड. पक्का है वही है? क्रेडिट बैलेंस नहीं चेक हो रहा है? कस्टम वी वोंट बी एबल टू रिसीव क्रेडिट. सो क्रेडिट लिमिट बिना देखे कस्टमर को मतलब नॉर्मल फुलफिल सर कस्टमर जो लिमिट क्रेडिट लिमिट है वो रिव्यू होना चाहिए ना योर. शाबाश, थैंक यू. यहाँ सेल्स में सबसे कॉमन प्रॉब्लम है गाइस कि तुम्हारा जो क्रेडिट है उसको रेगुलर रिव्यू होना चाहिए. आज आज लेट्स से आज से 2 साल पहले अदानी को पूरी दुनिया पैसे देने के लिए रेडी थी. वुड यू ऑल अग्री? हिडनबर्ग यस सर. के रिपोर्ट के बाद में क्या हुआ? एवरीवन, अरे बाप रे, ये तो बहुत डेंजरस हो गया. नाउ एज एन ऑर्गेनाइजेशन, इफ यू आर समवन हु वांटेड टू गिव फाइनेंस, आप आईसीआईसीआई के HNI कस्टमर्स या कॉर्पोरेट कस्टमर्स के क्रेडिट रिस्क मैनेजर हो, क्या आप अभी भी आंख बंद कर रहे? अरे अदानी है भाई, इसको तो दे दो 100 करोड़, तो 100 करोड़ उठा के दे दो. दोगे अभी तुम? नहीं सर. नहीं दोगे. सो दैट इज व्हाट वी नीड टू डू. हमारे पास में तो सबसे इजी वाला यही था कि भाई कोई भी आप क्रेडिट सेट करते हो, यू नीड टू रिव्यू इट ऑन अ रेगुलर बेसिस. This will reduce the chances of bad debts. Right? Financial loss हो सकता है तुम्हारा यहाँ. And recommendation में आप डाल दोगे कि भाई ये वाला जो है sales director नहीं check करेगा, कोई independent person को check करना चाहिए. क्योंकि sales director तो sales director का काम क्या है? Sales director का काम क्या है? बेचना, सेल्स करना. सेल्स करना तो वो तो सबको बेचेगा ना, हाँ वो तो ट्राई करेगा कि सबको बेचे, वो जितना हो सकता है बेचे वो. राइट, तो वो थोड़ी देखेगा कि यार क्रेडिट रिस्क है, कि कौन सा प्रॉब्लम है, कि अदानी है, कि अंबानी है. वो बोले भाई सब लेके जाओ, जो चाहिए लेके जाओ. राइट, सो दैट इज अनदर प्रॉब्लम. उधर कोई चेक ही नहीं है, कोई अप्रूवल नहीं है. राइट, सो देयर नीड्स टू बी एन एडिशनल लेयर ऑफ चेक बाय फॉर सेट बाय अ सेल्स डायरेक्टर फॉर दी अप्रूवल्स, कि भाई बराबर से सेट किया है कि नहीं किया हुआ है. राइट, तो यहाँ तुमको 2 प्रॉब्लम्स यही मिल गए. और इसका तुम्हारा जो रिकमेंडेशन है वो ये आएगा, जैसे कि अगर तुम्हारा रिव्यू है तो रेगुलर रिव्यू होना चाहिए, किसी सीनियर बंदे से होना चाहिए. ठीक सर
सर लाइक यहाँ पे ऐसे मार्क्स कट तो नहीं होते ना, लाइक अगर कहीं मंथली करना हो एंड बी राइटेड वीकली. यस डालो, वीकली डालो। तो मतलब ऐसे कुछ मार्क्स कट नहीं करेंगे ना कि मंथली करना चाहिए वेरिफिकेशन और हम वीकली कुछ करवा. नहीं कुछ नहीं, देखो क्या होता है ना, एग्जामिनर इज लुकिंग फॉर योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द बिजनेस, राइट। तो अब इन अ रियल वर्ल्ड, इन अ रियल वर्ल्ड जो क्रेडिट चेक्स होते हैं ना, वो दे विल नॉट बी अनलेस इट्स अ वेरी वॉलेटाइल मार्केट, लाइक क्रेजी वॉलेटाइल, कि कभी भी कुछ, जैसे क्रिप्टो है, आज ऊपर है तो कल जीरो हो जाएगा, मेरे साथ हो चुका है भाई, राइट। तो अगर वैसा नहीं है तो यू कैन मे बी चेक एवरी क्वार्टर, बिकॉज ऐसा तो है नहीं कि अरे जैद तुम आ गए, चलो गुड गुड, ओके ग्रेट। सो यू नो ऐसा तो है नहीं ना कि भाई मैंने आज बेचा था और एक दिन बाद ही वो कस्टमर डब्बा हो गया, बिकॉज वो ऐसा नेचर ऑफ बिजनेस में था। सो यूजली वंस एवरी क्वार्टर इज अ गुड इनफ। तो आप कोई सीनियर पर्सन से आप उसके चेक कराओ, उसको इंडिपेंडेंट पर्सन से चेक कराओ, सो दैट यू नो इट इज ऑल अप टू डेट, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो गया रिकमेंडेशन। अच्छा चलो नेक्स्ट वाले में चलते हैं। कस्टमर ऑर्डर्स आर प्रोसेस्ड बाय पोमेरियन कंपनी ऑर्डरिंग डिपार्टमेंट, गुड्स आर डिस्पैच फ्रॉम सॉरी आर प्रोसेस्ड बाय पोमेरियन कंपनीज सेल्स ऑर्डरिंग डिपार्टमेंट, ठीक है, एंड गुड्स आर डिस्पैच बाय फ्रॉम वन ऑफ कंपनीज वेयरहाउसेस, सिक्वेंशियली नंबर्ड मल्टी पार्ट जीडीएन आर कंप्लीटेड एंड अ कॉपी इज फाइल्ड इन द वेयरहाउस व्हेन द गुड्स आर डिस्पैच, कॉपीज ऑफ जीडीएन आर सेंड टू सेल्स ऑर्डरिंग डिपार्टमेंट एंड द फाइनेंस डिपार्टमेंट ऑन ए वीकली बेसिस। नाउ टू बी फेयर, इफ आई वर यू, आई एम लाइक ठीक है, नॉट बैड, मुझे नहीं लग रहा है कि बहुत सारा प्रॉब्लम है यहाँ, क्योंकि सेल्स ऑर्डरिंग डिपार्टमेंट है, एक ही डिपार्टमेंट है, मल्टीपल जगहों से नहीं हो रहा है, सेंट्रलाइज्ड है और कंपनी के वेयरहाउस से ही हो रहा है, एंड देन सिक्वेंशियली नंबर यूज करते हैं हम, एंड वो कॉपी करके वेयरहाउस में देते हैं, जीडीएम भी सेल्स ऑर्डरिंग डिपार्टमेंट से फाइनेंस डिपार्टमेंट में, बस यहाँ मुझे एक प्रॉब्लम हो रहा है कि ये वीकली बेसिस पे जा रहा है। तो मुझे यहाँ एक ये प्रॉब्लम मिला है कि भाई ये वीकली बेसिस पे क्यों जा रहा है, व्हाई इज इट नॉट इलेक्ट्रॉनिकली बींग शेयर, व्हाई इज इट नॉट बींग इलेक्ट्रॉनिकली शेयर्ड ऑन अ लाइव टाइम बेसिस, बिकॉज ऑब्वियसली लेट्स से कि अगर तुमने उसको टाइम पे नहीं भेजा, हो सकता है कि तुम्हारा मिसप्लेस हो जाए, हो सकता है तुम्हारा कट ऑफ के बाद में तुम भेजो और फिर तुम्हारी ये सेल दूसरे पीरियड में रिकॉर्ड हो जाए। सो देयर आर अगेन मल्टीपल परमिटेशंस कॉम्बिनेशंस, बट वन इंपॉर्टेंट थिंग गाइस, वन इंपॉर्टेंट थिंग व्हेन इट कम्स टू कंट्रोल्स इज दैट नॉट एवरीथिंग इज ब्रोकन इन एन ऑर्गेनाइजेशन गाइस। सो इट इज नॉट द केस कि हर कंट्रोल ही गड़बड़ है, सब कंट्रोल खराब है, नहीं, दे विल पर्पसफुली पुट स्टफ इन देयर विच आर वर्किंग फाइन, दे आर नॉट ब्रोकन, एंड तुम क्या करते हो उसको बिना मतलब का सोचते हो कि ये ब्रोकन है और उसके ऊपर भी कुछ ठोक के आ जाते हो, क्योंकि तुम्हें लग रहा है पूरा एग्जाम में रिपोर्ट्स आर क्लियर, जो कंट्रोल अच्छा है उसको क्यों तुम हाथ लगा रहे हो, राइट। सो प्लीज बी केयरफुल, डोंट फॉल इन द ट्रैप दैट यू जस्ट आइडेंटिफाइंग एनीथिंग एंड एवरीथिंग, ठीक है। चलो नेक्स्ट वन, पोमेरियन कंपनीज क्रेडिट कंट्रोलर इज करेंटली ऑन ए मटर्निटी लीव, मुझे यहाँ प्रॉब्लम दिखते हुए आ रही है फॉर 6 months एंड नो वन हैज टेकन ओवर हर ड्यूटी, आ गया अपने को जो चाहिए था। क्रेडिट कंट्रोलर का काम क्या होता है, परफॉर्म वर्दीनेस ऑफ अ पर्सन. एग्जैक्टली, रिसीवेबल्स को चेस करना, कस्टमर्स को चेस करना, देखना कि किसका आउटस्टैंडिंग है, उनको ईमेलर्स करना, कॉल्स करना, नोटिस भेजना, राइट। एग्जैक्टली, तुम्हारे पास में जो रिसीवेबल्स है वो तुम्हारे कलेक्ट नहीं हो रहे होंगे। अच्छा, क्योंकि जैद नाउ जस्ट यू नो, क्योंकि तुमने पीछे वाला पता नहीं अगर तुम थे कि नहीं उस टाइम पे, क्योंकि हम जब, हाँ वेरी गुड, अब लेकिन ये जो हम लाइन लिखते हैं ना कि अलाउंस कैन बी ओवरस्टेटेड अंडरस्टेटेड, ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे ऑडिट रिस्क में है, तुम्हारे पास में यहाँ जो है ना सीधा बिजनेस रिस्क डाल दो, कि भी तुम्हारे ड्यूज कलेक्ट नहीं हो रहे, तुम्हारे पास में पैसे नहीं आएंगे, एंड द कंपनी विल फेस अ फाइनेंशियल लॉस, राइट।
So in the previous one, where we are talking about audit risk, talk about understatement of balances, overstatement, misstatement. Here talk about कि भाई धंधे में problem हो सकती है, तुम्हारे जो customers है long due हो जाएंगे, पैसे देना बंद कर देंगे, and the company will face a financial loss. ठीक है, चलो. Now as part of the month-end procedure, a clerk reconciles the trade receivables account to the list of individual customer balances and the reconciliation only reviewed by the controller if they are unreconciled differences. क्या problem है? सर फर्स्ट ऑफ ऑल एक बहुत मतलब क्लर्क कर रहा है काम, सीनियर मैनेजमेंट नहीं कर रही है. बराबर बराबर. और दूसरा इट इज ओनली रिव्यूड बाय द फाइनेंशियल कंट्रोलर इफ देयर आर अनरिकंसाइल्ड डिफरेंसेस. एक एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली थैंक यू. यस देयर कुड बी कॉम्पनसेटिंग एरर्स एज वेल. थैंक यू जेड. ब्रिलियंट राइट. So we know for a fact कि भाई यहाँ हमारे पास में जो परफॉर्मेंस रिव्यू हो रहा है उसका जो चेकिंग जो ये काम कर रहा है उसको जो चेक होता है वो तभी होता है अगर कुछ अनरिकंसाइल्ड है, नहीं तो बाकी उसका कोई काम रिव्यू ही नहीं कर रहा है. But that is a problem with performance review. It cannot be the case. There needs to be someone like a supervisor or someone senior who's taking care of whether excuse me वेदर वो बराबर से कर रहा है कि नहीं कर रहा है. तो ये तुम डालोगे उसमें राइट, क्योंकि अगर ये बराबर नहीं कर रहा है और तुम्हारे जो पेबल्स हैं सॉरी जो तुम्हारे कस्टमर बैलेंसेस हैं अगर वो गलत हैं, और अगर वो गलत तुमने कस्टमर्स को भेज दिए क्या होगा? अगर सॉरी सॉरी वापस लॉस ऑफ कस्टमर. वेरी गुड राजेश, थैंक यू. राशि, कस्टमर और गुडविल. कस्टमर गुडविल उड़ जाएगा तुम उसको गलत बैलेंसेस भेजोगे, लिखो वो वाला. एंड प्रोसीजर तुम्हारे रिकमेंडेशन में वही है कि भाई किसी को रिव्यू करना चाहिए, रेगुलरली करना चाहिए, चेक करना चाहिए. ठीक है. अच्छा, अब नॉन करंट तुम देख सकते हो कि हमने ऊपर से लेके नीचे तक अभी तक सिर्फ एक सिस्टम देखा है और हमने ऑलरेडी अपने तीन निकाल लिए हैं राइट. तो इससे मैं कह रहा था कि जरूरी नहीं कि सारे पैराग्राफ्स में तुम्हारे पास में कंट्रोल के चैलेंजेस आएंगे. अच्छा, अब उसके बाद में चलो. नॉन करंट एसेट एक्सपेंडिचर सेट फॉर ईच डिपार्टमेंट एंड रेफर टू एज पार्ट ऑफ द अप्रूवल प्रोसेस व्हिच इज गुड. बोर्ड अप्रूवल इज रिक्वायर्ड फॉर एनी कॉस्टिंग मोर देन हाफ अ मिलियन. एसेट एक्सपेंडिचर बिलो दिस कैन बी ऑथराइज्ड बाय रेलेवेंट हेड ऑफ डिपार्टमेंट. ठीक है, आई थिंक वी कैन लिव विद दैट. Pomerian company has a head office and five factories. Each of these include a warehouse. Company has an internal department required over a three-year cycle to carry out a comparison between over a three-year cycle. बाप रे बाप रे बाप. मतलब तीन साल में तो लोग अपना पूरा का पूरा चोरी वोरी करके अपना खुद का इक्वली बिग बिजनेस बना लेंगे. तो यहाँ वी हैव अ प्रॉब्लम. वो बोल रहे हैं कि भाई तीन साल में जाके ये सारे में एक बार चेक कर लेना कि भाई ये सब फिजिकली है कि नहीं है. नो, एवरी ईयर होना चाहिए. एवरी ईयर तुम चेक करो जाके साइट्स पे कि तुम्हारी मशीनें है कि नहीं, तुम्हारे एसेट्स है कि नहीं है. अच्छा ठीक है. प्रोग्राम ऑफ इधर करंट ईयर मींस बाय द ईयर एंड ओनली. हाँ ठीक है, वही लिखा हुआ है जो मैं अभी तुम्हें बोल. अच्छा, परचेज में आ जाते हैं अभी. Pomerian company maintains perpetual inventory. Perpetual का मतलब क्या होता है? कंटिन्यूअस इन्वेंट्री अकाउंट. कंटिन्यूअसली चल ही रहा है तो कंटिन्यूअस का हमारे पास में शॉर्टकमिंग्स या डिसएडवांटेजेस ऑलरेडी दिया हुआ है कि भाई अगर कंटिन्यूस चल रहा होता है तो कई बार अपने को पता नहीं होता है कि कट ऑफ कहाँ है. कई बार हम लोग उसको डबल काउंट कर सकते हैं राइट, मार्किंग के इश्यूज होते हैं वगैरह वगैरह. सो हम इस पे लिख सकते हैं दैट देयर कुड बी अ वीकनेस हियर. ठीक है. अच्छा, एनीवेज, रॉ मटेरियल स्टोर्ड इन द वेयरहाउसेस अकाउंटेड मंथली थ्रू आउट द ईयर rather than at the year end. Each of the five warehouses are responsible for supervising inventory counts at their sites, ensuring that the counting teams are following the issued instructions. Now, agar tum dekho ki yahi warehouse ka supervisor hai, yahi warehouse ka counter hai, there is no independent review happening. To yahan tum likh sakte ho collusion ho sakta hai. Right? Theek hai.
कंपनी कैलकुलेट्स कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री यूजिंग स्टैंडर्ड कॉस्ट. अगेन स्टैंडर्ड कॉस्ट बड़ा ही प्रॉब्लम है स्टैंडर्ड कॉस्ट का. अगर तुमने स्टैंडर्ड कॉस्ट लिया हुआ है यू मे नॉट बी वैल्यूइंग थिंग्स प्रॉपरली राइट. तो तुम हो सकता है कि तुमने बनाई थी महंगी में लेकिन तुम सस्ते में बेच रहे हो क्योंकि स्टैंडर्ड कॉस्ट दिया था तुमने राइट. तो ये गड़बड़ है, ये तुम लिख सकते हो. बेसिस फॉर स्टैंडर्ड कॉस्ट रिड्यूस बाय प्रोडक्शन 2 ईयर्स. ओह माय गॉड, उन लोग लिख लिख के दे रहे कि देखो भाई हम कितना गड़बड़ कर रहे हैं राइट. तो स्टैंडर्ड कॉस्ट जो होता है तुमको उसको रेगुलरली अपडेट करना पड़ता है, इफ नॉट एवरी 6 मंथ्स बट एवरी ईयर मिनिमम. एग्जैक्टली जैन, तुम्हारा जो स्टैंडर्ड, क्योंकि तुम देखो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे जब डाल रहे हो चीजें तो तुम स्टैंडर्ड कॉस्ट पे तो लेके थोड़ी डाल सकते हो, तुम्हें तो एक्चुअल कॉस्ट लेना है ना. अच्छा, कंपनी एज अ सेंट्रल परचेज डिपार्टमेंट बेस एट इट्स हेड ऑफिस, ऑल ऑफ दिस डिपार्टमेंट हैव फुल एक्सेस टू सप्लाई डेटा फाइल एंड मंथली एक्सेप्शन रिपोर्ट ऑफ एनी चेंजेस इज ऑटोमेटिकली जनरेटेड. तुम देख लो, ऑल मेंबर्स हैव द एक्सेस टू सप्लायर मास्टर डेटा फाइल. क्या प्रॉब्लम हो सकता है यहाँ? ऑल मेंबर्स को दे दिया मैंने एक्सेस की, जाओ भाई सब देखो क्या कौन सप्लायर है, कितना सेल हो रहा है, उसके बैंक डिटेल्स देख लो, सब देख लो. क्या प्रॉब्लम हो सकता है? कॉन्फिडेंशियलिटी, अनऑथराइज अमेंडमेंट्स. थैंक यू सो मच प्रतीक. कॉन्फिडेंशियलिटी भी है बट इफ यू लुक एट इट, इज इट नॉट पॉसिबल कि अगर तुम वो पेबल डिपार्टमेंट में हो तुम अपना डाल दोगे, बैंक डिटेल्स डाल के वहां? है कि नहीं, डाल सकते हो ना कि भाई ये सप्लायर को रेगुलर पेमेंट. और बाय द वे ये रियल वर्ल्ड में हो चुका है. पीपल हु अटेंडेड माय लेक्चर्स दे वुड नो कि इन वन ऑफ द डिपार्टमेंट्स इन द कंपनी दैट आई वाज वर्किंग फॉर वहां ऐसा हुआ हुआ है. लोगों ने अपना जो पेमेंट जो बैंक अकाउंट होता है ना वो चेंज करवाए थे दूसरे, मतलब अनऑथराइज्ड चेंजेस हुए थे राइट. तो बहुत बड़ा इश्यू हो गया था ये. सो एनीवेज दिस इज वेरी मच पॉसिबल. अच्छा फिर सिक्वेंशियली नंबर्ड है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. व्हेन गुड्स आर रिसीव्ड अ कॉपी इज प्रॉम्प्टली सेंट टू परचेज डिपार्टमेंट, रिसीव्ड ऑफ इनवॉइसेस, क्लर्क मैचेस इनवॉइस टू रेलेवेंट पीओ एंड देन पासेस द डॉक्यूमेंट टू एफडी फॉर ऑथराइजेशन प्रायर टू इनपुट. अच्छा अब ये मे बी नॉट डायरेक्टली टू द एफडी बट जिसने मंगाया है उसको भेजना चाहिए था ये, बिकॉज दे नो ना कि ये पेमेंट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए और फिर बाद में एफडी के पास. तो यहां भी हम लिख सकते हैं ठीक है. तो ये हमारा हो गया कंट्रोल्स. वी मस्ट हैव आइडेंटिफाइड इजीली, उन्होंने 8 मांगे थे ना, हमने उससे ज्यादा ही आइडेंटिफाई करे. चलो आ जाओ देखते हैं इसका क्या पेज होगा. 350 चल कौन सा था वो? 220 था ना? 220 हाँ. यहाँ तुम्हारे पास में जो फर्स्ट वाला था मैंने बोला कि भाई इजी मार्क्स हैं, तुमने लिखा एक पॉइंट दिया थोड़ा सा एक्सप्लेन किया तुम्हारा हो गया. हाँ कभी भी एक मार्क के लिए 4 वर्ड्स लिख के नहीं आना गाइस, बिल्कुल मार्क्स नहीं मिलेंगे. यस दैट एब्सोल्युटली करेक्ट. दैट्स व्हाई व्हाइल इट इज वन ऑफ द टफेस्ट पेपर्स बट इट इज नॉट लाइक इट यू कैनॉट क्रैक इट. यू कैन क्रैक इट इफ यू फॉलो सम वेरी सिंपल प्रोसेसेस ठीक है. तो यहाँ तुम्हारे पास में प्लीज हमेशा मेक श्योर करना कि उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करो. ये देखो आ गया तुम्हारे पास में और हमने जो आइडेंटिफाई किए हुए तुम देख लो वही सब होंगे. क्रेडिट लिमिट्स नॉट रिव्यूड, क्रेडिट लिमिट्स सेट बाय डायरेक्टर्स ओनली चेंज व्हेन द कस्टमर्स आस्क फॉर इट,
अब तुमने ये कॉपी पेस्ट कर दिया वहां से, अब उसको एक्सप्लेन कर दो. इफ क्रेडिट लिमिट्स आर नॉट रिव्यूड रेगुलरली दे कुड बी आउट ऑफ डेट रिजल्टिंग इन टू हाई बीइंग क्रेडिट गिविंग टू पुअर क्रेडिट कस्टमर्स एंड बिजनेस रिस्क ऑफ लूजिंग पोटेंशियल रेवेन्यू. हो गया तुम्हारा कंप्लीट आंसर पार्ट 1, 2, 3. ये आपने सिनारियों से कॉपी किया, आपने उसको एक्सप्लेन किया कि ये प्रॉब्लम क्यों है और इससे बिजनेस पे क्या इम्पैक्ट होगा. खत्म. अब रिकमेंडेशन, क्रेडिट लिमिट्स शुड बी कंटिन्यू सेट बाय सेल्स डायरेक्टर, हाउएवर शुड बी रिव्यूड बाय ऑन अ रेगुलर बेसिस बाय ए रिस्पॉन्सिबल ऑफिशियल, एग्जाम द एफडी और द सेल्स डायरेक्टर. राइट, आई वुड आइडियली गेट एन इंडिपेंडेंट पर्सन, राइट, जैसे कि फाइनेंस डायरेक्टर कैन चेक इट, दैट विल प्रोबेबली मेक मोर सेंस. कि मैंने ही लिमिट सेट करी और सारा काम मैं अपना ही चेक करूं तो सेल्फ रिव्यू हो रहा है, तो मैं इसमें लिखता एफडी और एन इंडिपेंडेंट पर्सन. आई वुड नॉट पुट सेल्स डायरेक्टर. ठीक है, सो ये हो गया तुम्हारा. या आई अग्री जेड. ठीक है चलो. अच्छा, उसके बाद में मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन विच इज जीडीएन सेंट वीकली टू फाइनेंस. डिड वी नॉट से कि भाई वीकली क्यों होना चाहिए, इट शुड बी ऑन द ऑनगोइंग बेसिस. सो तुमने वो कॉपी किया. इफ द फाइनेंस डिपार्टमेंट डज नॉट प्रॉम्प्टली कुड रिजल्ट इन गुड्स बीइंग डिस्पैच बट इनवॉइस लेट, रिजल्ट इन रेवेन्यू कट ऑफ एंड अंडरस्टेटेड रिसीवेबल्स. हो गया तुम्हारा कि तुमने रिसीवेबल्स बराबर से तुमने स्टेट नहीं करके रखे हुए हैं. अच्छा, अब कॉपीज ऑफ जीडीएन शुड बी सेंड ऑन अ मोर फ्रीक्वेंट बेसिस सच एज डेली, एनएफडी शुड अंडरटेक अ सीक्वेंस चेक. ये दूसरा है, तुमने फर्स्ट वाला लिखा, उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया, हो गया तुम्हारा. फॉरगेट अबाउट द सेकेंड वन. नो क्रेडिट कंट्रोलर, अगेन हमने आइडेंटिफाई किया प्रॉब्लम, आइडेंटिफाई. अच्छा भाई, हमें ये लिखना नहीं है, हम सीधा सीधा यहाँ भी लिख सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं. डोंट हैव टू मेक दिस अ सेपरेट पॉइंट बिकॉज वो हमारे लिए दिया हुआ है, सो दैट वी नो कि हमने सारे चीजें आइडेंटिफाई सही करी है. राइट, सो आपने क्या किया, ड्यूरिंग द पीरियड नो वन हैज बीन रिस्पॉन्सिबल, दिस कुड रिजल्ट इन इंक्रीज रिस्क ऑफ इररिकवरेबल लीडिंग टू रिड्यूस कैश फ्लो. क्या करना चाहिए, मटर्निटी ब्रेक के टाइम पे किसी और को लाना चाहिए जो टेम्पररी क्रेडिट कंट्रोल कर सके, एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ रिव्यूइंग शुड बी डन ऑन अ रेगुलर बेसिस. हो गया, ये देखो ये वाला भी हमने किया था आइडेंटिफाई. रिकंसिलिएशंस ओनली रिव्यूड इफ डिफरेंसेस, राइट, तो मंथली ट्रेड रिसीवेबल्स रिकंसिलिएशन ओनली रिव्यूड बाय द कंट्रोलर इफ देर आर एनी अनरिकनसाइल्ड. राइट, इसमें हो क्या सकता है कि रिकंसिलिएशन कुड स्टिल कंटेन सिग्निफिकेंट एरर्स. ये तुम्हारा कॉम्पनसेटिंग जो जैद ने बोला था, कॉम्पनसेटिंग हो सकते हैं, यहाँ भी मैंने गलत किया था, यहाँ भी मैंने गलत किया था, तो कॉम्पनसेट हो गया, नो वन इज रियली चेकिंग इट. राइट, इफ द रिकॉन इज नॉट रिव्यूड देन दिस कुड इफेक्ट रिड्यूस द इफेक्टिवनेस ऑफ दीज कंट्रोल्स. रिकंसिलिएशन बाय द कंट्रोलर मंथली बेसिस शुड बी एविडेंस बाय अ वे ऑफ सिग्नेचर. ये देखो क्या किया तुमने, ये रेगुलर होना चाहिए. तुमको कैसे पता चलेगा रेगुलर हो रहा है, एक तुम उसमें सिग्नेचर डाल दो सो यू नो कि भाई उधर परफॉर्मेंस हुआ हुआ रिव्यू. ऑथराइजेशन लिमिट्स टू हाई, वैसे तो ये पॉइंट हाफ अ मिलियन, ठीक है काफी बड़ा ही एक्चुअली, हाफ 500,000 इज फेली हाई. राइट, तो उन्होंने उस पर कॉमेंट किया हुआ है, सो मे बी रिड्यूस इट टू 25,000. ये देखो जो हमने बोला कि भाई प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट रेगुलरली रिव्यू नहीं हो रहा है. राइट, शुड रिव्यू ऑन अ रेगुलर बेसिस, क्या लिखा हुआ है, शुड एंश्योर शुड बी इन्वेस्टिगेटेड फुल्ली, आइडेंटिफाई इफ देर आर एनी डिस्कनेक्ट, राइट ऑफ करो. ये देखो जो हमने बोला था, वेयर हाउस मैनेजर सुपरवाइज कर रहा है, कलूजन हो सकता है. राइट, द वेयर मे विश टू हाइड इनिफिशियंसीज एंड दिस कुड रिजल्ट इन इनकरेक्ट काउंट्स. द इन्वेंट्री काउंट शुड बी सुपरवाइज बाय इंडिपेंडेंट. हमेशा रिव्यू रिव्यू के लिए ना कोई इंडिपेंडेंट ले आओ तो बेस्ट रहता है. अच्छा, ये स्टैंडर्ड कॉस्ट वाला भी बाय द वे बड़ा ही रेगुलर दिखने लगा है,
तो ये भी तुम याद करके जा सकते हो. इफ द स्टैंडर्ड कॉस्ट आर रिव्यूड 2 इयर्स, वेरी मच चांसेस कि तुम्हारे रॉ मटेरियल्स आर मिसस्टेटेड है, इन्वेंटरी मिसस्टेटेड है फॉर द 2 ईयर, एंड अगेन स्टैंडर्ड डाल दो. यस यस एब्सोल्युटली सर, क्योंकि क्या हो जाता है ना, वेयर हाउस मैनेजर ही है जिसको इंश्योर करना है कि इन्वेंट्री चोरी हो रही नहीं हो रही है. तो अगर कम भी दिख के आएगा तो बोलेगा नहीं नहीं सब बराबर है. एंड इज ऑल्सो पॉसिबल कि वेयर हाउस वाला मैनेजर और जो तुम्हारा सुपरवाइजर है दोनों मिलकर चीजें बेचना शुरू कर दे बाहर, हू नोस, बिकॉज दोनों साथ में काम करते हैं. ठीक है, अच्छा फिर अगेन शो ऑफ कर दो थोड़ा तुम्हारी IS2 की नॉलेज कि अगर तुमको करना है कि नहीं करना है. लोअर ऑफ कॉस्ट और NRV है. सो रिव्यू होना चाहिए, रेगुलर बेसिस पे होना चाहिए, मटेरियल लेबल सब चेक करना चाहिए क्लोज अप्रोक्सीमेशन पे. एंड सेकेंड है स्टैंडर्ड कॉस्ट शुड बी रिव्यूज एंड एविडेंस होना चाहिए किसने किया था कब किया था. एंड देन कम्स योर एक्सेप्शन रिपोर्ट. ठीक है, सो लुक देर आर इनफ इजी मार्क्स अवेलेबल इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन एज वेल. वी डू नॉट नीड टू गेट बॉक डाउन, आराम से निकालते हैं, आराम से निकालते हैं मार्क्स, राइट? तुम देख सकते हो, बस थोड़ा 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 तो लिखते जाओ तुम्हारा. डोंट लुक, ऑलवेज शेमलेसली फोकस ऑन द इजी मार्क्स कि मुझे कौन सा कंट्रोल है जहां डेफिशिएंसी में आराम से लिख सकता हूँ. बिकॉज द एग्जामिनर हैज नॉट आस्क्ड यू टू आइडेंटिफाई द मोस्ट टफेस्ट वन. तो तुम भले कॉपी पेस्ट करते जाओ और जो वाला तुमको अच्छे से आता है, स्टैंडर्ड कॉस्ट तुम्हें अच्छे से लिखने नहीं आता है ठीक है, बट क्या तुम्हें क्रेडिट चेक वाला आता है लिखने को अच्छे से, वो पहले लिख लो. क्या तुम्हें सिक्वेंशियली नंबर नहीं फॉलो कर रहे हो उसके बारे में लिखने आता है वो लिख लो तुम, राइट? डू नॉट नेसेसरीली कलूजन अगर नहीं समझ में आ रहा तो वो मत लिखो. सो माय पॉइंट इज आइडेंटिफाई ऑल द इश्यूज, एक्सप्लेन द वंस विच यू आर कंफर्टेबल विद. अगर वो 8 हो गए तुम्हारे तो नथिंग लाइक इट, उसके आगे तुम लिख लेना फिर उसके प्रोसीजर्स या क्या करना चाहिए रिकमेंडेशंस. देखो बुकिश नॉलेज के लिए ना जैद, द ओनली वे इज दैट यू हैव टू गो थ्रू द टेक्स्ट बुक्स एंड द कॉन्सेप्ट्स यू नीड टू अंडरस्टैंड. बिकॉज यहाँ ना एवरी एवरीवेयर, चाहे फिर वो सेक्शन ए हो सेक्शन बी हो, देर आर वेरी वेरी इजी मार्क्स अवेलेबल इफ यू आर एबल टू गो थ्रू योर टेक्स्ट बुक वेल. सेक्शन ए में भी तुम्हारे पास में नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, 2 मार्क आएंगे, 4 मार्क आएंगे. एंड यहाँ हमने ऑलरेडी देख लिया कि 4 मार्क इसमें आ गया था, पिछले वाले क्वेश्चन में 6 मार्क आ गया था. सो आई डोंट रियली सी व्हाई यू शुड लूज आउट ऑन दीज मार्क्स. ठीक है, सो जस्ट गो थ्रू द टेक्स्ट बुक अच्छे से. और एग्जाम किट तुम लोग कर रहे हो तो वैसे ही नॉलेज के जो जो क्वेश्चन होंगे वो एग्जामिन हो जाएंगे उसमें. बट इन टर्म्स ऑफ राइटिंग दीज आंसर्स, एवरीवन ओके? Good, thank you. Awesome. Very good. Chalo, lovely. Ab ek kaam karte hain, very quickly, because I don't want to take all your time today. Ek very quickly procedures dekh lete hain, substantive procedures, and then we will wrap up for the day. सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स में मे बी स्पेसिफिक ले लेते हैं, है ना? ओके, तो तुम्हारे पास में ये भी कॉमन क्वेश्चन है, आता ही है, राइट? कि भाई सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स लिख के दो. ठीक है, तो तुम्हारे पास में फर्स्ट रिक्वायरमेंट है डिस्क्राइब सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स ऑडिटर शुड परफॉर्म टू ऑब्टेन ब्ला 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 इन रिलेशन. अच्छा, अब ये गाइस इंपॉर्टेंट है कि कई बार ही ना उन लोग तुम्हें बोलेंगे असर्शन
भाई मुझे कंप्लीटनेस चाहिए, आई एम नॉट लुकिंग एट अकरेंस, आई एम नॉट लुकिंग एट, जैसे ये पेबल्स है तो आई एम नॉट लुकिंग एट एग्जिस्टेंस, आई एम नॉट लुकिंग एट राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस, मैं सिर्फ और सिर्फ कंप्लीटनेस के अराउंड चाहिए मुझे, ठीक है? तो ट्रेड पेबल्स एंड अक्रूवल्स के लिए कंप्लीटनेस है। अगेन कंप्लीटनेस कैसे पता चलती है, कि आप बाहर से बुक में आओगे, आप सप्लायर से पूछोगे, राइट, आप उनके जो इनवॉइसेस आए उसके अगेंस्ट आप अपने बुक्स में चेक करोगे क्या अमाउंट्स लिए हुए, राइट, आप बाहर से अंदर आते हो कि आपके पास में सारे हैं कि नहीं है, आप वो लिस्टिंग लोगे, राइट, आप वो सर्कुलराइजेशन लोगे, राइट, ऑल ऑफ दोस थिंग्स यू विल पुट इन एंड यू विल गेट योर 5 मार्क्स हियर। एग्जैक्टली एग्जैक्टली प्रतीक, हम कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है? प्रतीक तुमने डबल सर का बैठे हो क्या तुम लेक्चर? अच्छा, मेरी रिकॉर्डिंग से किया है, मैं वही बोला इसको इतना सारा मेरा कैसे पता चल, ठीक है, गुड, ओके, नाउ मूविंग ऑन नेक्स्ट। क्या नीचे चले गए मैं? डिस्क्राइब द प्रोसीजर्स द ऑडिटर शुड परफॉर्म टू ऑब्टेन एविडेंस इन रिलेशन टू प्रोविजन फॉर द लीगल क्लेम। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, अगेन इन्होंने बड़ा ही क्लियरली बोला हुआ है कि भाई प्रोविजन फॉर लीगल क्लेम्स, तो इसके पास में कोई ना कोई लीगल क्लेम है जिसके अगेंस्ट उसने प्रोविजन किया हुआ है। मेक श्योर करना कि ये सिनारियो स्पेसिफिक हो, राइट, प्रोसीजर्स आपको तभी अच्छे मार्क्स देते हैं जब आप उसको ना सिनारियो से लिंक कर करके करोगे। अगर सिर्फ आप सारा ही नॉलेज बेस्ड डाल दोगे, जैसे मैंने बोला था कि भाई कास्टिंग लिख दो, रिकैलकुलेशन लिख दो, तो नहीं आएगा। जब बाय द वे प्रोविजन है तो तुमको पता है कि कास्टिंग और रिकैलकुलेशन 2 मार्क्स तुम्हें यहां मिल जाएंगे, ठीक है? अच्छा, डिस्क्राइब सब्सक्राइब, सॉरी, हाँ, बोर्ड मिनट्स वो भी एक बोर्ड आएगा। मिनट चेक कर सकते हैं, वेरी गुड, लो तीसरा मार्क भी आ गया। तो अगर वो अपनी वो 6-7 जो सब्सटेंटिव प्रोसीजर है उसको भी तुम अच्छे से चले गए ना लेके, तो तुम्हारे अच्छे मार्क्स आ जाते हैं यार गाइस, ठीक है? अच्छा, नेक्स्ट, डिस्क्राइब एनालिटिकल प्रोसीजर्स द ऑडिटर शुड परफॉर्म टू ऑब्टेन एविडेंस रिलेशन टू रेवेन्यू। अगेन कर दो उसमें तुम, तुम्हारा वहां एनालिटिकल भी डाल सकते हैं, लास्ट ईयर करंट ईयर, तुम उधर तुम्हारा कास्टिंग भी डाल सकते हो, बुक से बाहर, बाहर से बुक भी कर सकते हो, चारों चीजें करे, 4 मार्क्स आ गए तुम्हारे पास, ठीक है? इन्होंने, और ये लास्ट वाला, ये इम्पैक्ट ऑन ऑडिटर्स रिपोर्ट है, ये हम लोग नेक्स्ट वीक देख लेंगे, ठीक है? तो अभी सिर्फ एक ही प्रोसीजर करते हैं, ठीक है? लेट्स से देखते हैं, चलो फटाफट। क्या पेज नंबर होगा, 350 मे बी, ठीक है। एक्चुअली 237 ही था ना, ऑलराइट। हाँ, मैंने ऐसे सिनारियो रीड नहीं किया हुआ है, बट आई कैन अश्योर यू अ लॉट ऑफ दिस हम लोग वैसे भी बना सकते हैं, राइट, जैसे पेबल्स का अगर उसने बोला हुआ है और कंप्लीटनेस है, राइट, हम क्या कर रहे हैं, कैलकुलेट द पेबल्स पीरियड टू प्रायर ईयर्स, इन्वेस्टिगेट एनी डिफरेंसेस इन पर्टिकुलरली ड्यू टू इंक्लूजन ऑफ पेमेंट रन ऑन 1 जून। तो यहाँ उसने उसको लिंक कर दिया, उसने ट्राई किया कि भाई देखो यहाँ मुझे लग रहा है कि ये जो पेरेंट्स होते हैं जो अलग से करते हैं,
यहाँ गड़बड़ हो सकती है, तो मैंने उसका वो डाल दिया। अब मेरा आधा मार्क तो मिल ही रहा था, बट मैंने अभी उसको सिनारियों से लिंक कर दिया, तो मेरे पूरे 1 मार्क आ गए। राइट, कंपेयर कर दो, एक कैलकुलेट हो गया, कंपेयर कर दो ट्रेड पेबल, सिग्निफिकेंट बैलेंसेज, जीआरएन अगेंस्ट द प्रायर ईयर। राइट, क्योंकि हम सारे कंप्लीटनेस ही चेक कर रहे हैं। राइट, कंप्लीट द लिस्ट को, कंपेयर द लिस्ट ऑफ अक्रूवल्स, आइडेंटिफाई एनी मिसिंग आइटम्स, अनयूजुअल फ्लक्चुएशंस। अगेन, अगर तुमने ये सब नहीं किया हुआ है तो कंप्लीटनेस में इशू आता है। डिस्कस कर लो विद मैनेजमेंट। अच्छा, डिस्कस विद द मैनेजमेंट इज ऑलवेज द लास्ट थिंग दैट यू डू। राइट, मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ अपने स्टूडेंट्स को कि मैनेजमेंट से कोई भी एविडेंस आने वाला है, दैट इज द वीकेस्ट फॉर्म ऑफ एविडेंस, पुट इट एट द एंड, डोंट पुट इट एट द स्टार्ट। ठीक है, अच्छा, देन रिव्यू द जर्नल एंट्री प्रोसेस टू करेक्ट द मिस स्टेटमेंट ऑफ ट्रेड पेबल्स। अगेन, ये वाला सिनारियो से निकला हुआ है। राइट, ये देखो, सिलेक्ट अ सैंपल ऑफ पेबल बैलेंसेस फ्रॉम द सर्कुलराइजेशन, फॉलो अप एनी नॉन रिस्पॉन्सेज and reconcile any reconciling items between balance confirmed and the balance. So if you remember, I said बाहर से अंदर आना है, तो बाहर से क्या होता है, सर्कुलराइजेशन आता है। राइट, अच्छा, सिमिलरली सप्लाई स्टेटमेंट रिकनसिलियेशन और ये इंडिविजुअल बैलेंसेज। अगेन, सप्लाई स्टेटमेंट हमने भेजा हुआ था और यहाँ हमारे पास में इंडिविजुअल बैलेंस, बाहर से अंदर, बाहर से अंदर, जितना तुम करो। ये देखो, सिलेक्ट अ सैंपल ऑफ जीआरएन बिफोर एंड आफ्टर, फॉलो अप थ्रू इंक्लूजन ऑफ द लाइबिलिटी इन द करेक्ट पीरियड बैलेंस। अगेन, जीआरएन आउटसाइड द बुक है, बैलेंस इज ऑन द बुक है। तो ये तुम लोगों को ना, ये जो प्रोसेस है कि कैसे हम बाहर से अंदर आए, वो तुम लोगों को ना थोड़ा सा पॉलिश करना पड़ेगा। वेरी इजी मार्क्स अवेलेबल इफ यू नो कि इसका मतलब क्या होता है कि मैं बाहर से अंदर आऊं, अंदर से बाहर जाऊं, क्योंकि ये बहुत बहुत अच्छे मार्क्स इसमें मिल सकते हैं तुम लोगों को। ठीक है, अच्छा, अगर मैं लीगल क्लेम्स की बात करूं, लीगल क्लेम्स में लाइक राशि सजेस्टेड, मैं हमेशा इंस्पेक्ट बोलता हूँ, बोर्ड मिनट करो। राइट, पोस्ट ईयर एंड चेक करो कि भाई क्या इतना ही अमाउंट जा रहा है कि नहीं जा रहा है। करेस्पॉन्डेंस चेक करो, लीगल उसके पास जा रहा है जिसने केस किया है, लॉयर ने किया हुआ है। राइट, डिस्कस करो लाइकलीहुड क्या है। राइट, मैं तुम लोग को बोला था जहां भी हो सके थोड़ा सा शो ऑफ कर दो स्टैंडर्ड्स की नॉलेज, ये लो उससे इंक्वायर करो और पूछो कि भाई क्या ये इन लाइन विद IAS 37 है कि नहीं है। राइट, डिस्कस इंक्वायर, सॉरी, मैं द रीजन व्हाई मैंने इससे चालू किया इज बिकॉज जो मैनेजमेंट से होता है ना, वो सबसे मैं लास्ट में रखता हूँ। तो डिस्कस विद द मैनेजमेंट, रिव्यू करो। राइट, कि क्या प्रोसेस था। डिस्कस विद डायरेक्टर्स, डिस्कस विद डायरेक्टर्स, अगेन ये सारे सब वीक फॉर्म है। जैसे ऑब्टेनिंग अ रिटन रिप्रेजेंटेशन, वीक फॉर्म ऑफ एविडेंस, बट कुछ नहीं आ रहा है, रिटन रिप्रेजेंटेशन डाल के आ जाना। कुछ नहीं आ रहा है तो रिटन रिप्रेजेंटेशन डाल देना, लेकिन डाल देना। ठीक है, रेवेन्यू हमने क्या बोला था कि हम लास्ट ईयर के साथ कंपेयर कर सकते हैं। देखो, सबसे पहले डाला हुआ है, कंपेयर करो, एनालिटिकल प्रोसीजर कर दो। राइट, ये देखो, कंपेयर करो, एनालिटिकल प्रोसीजर करो। ठीक है, देन इन्होंने देखो यहाँ कास्टिंग ऑफ टोटल्स नहीं डाला हुआ है, आई वुड हैव पुट कास्टिंग ऑफ टोटल्स कर सकते थे अपन। ये उन्होंने सिनारियो से लिया हुआ है जिसके से वो ब्रेक डाउन एक्सेट्रा बोल पा रहे हैं। ये देखो, लेकिन है कैलकुलेशन है, कैलकुलेटिंग ऑफ जीपी मार्जिन, रिकैलकुलेट कर लो, एंड तो ऑडिटर्स रिपोर्ट, ठीक है, बाद में कर लो। सो गाइस, हम लोगों ने ये जो एविडेंस देखा है ना, ये ही एविडेंस का फॉर्मेट है, कास्टिंग ऑफ टोटल्स, कंपैरिजन विद प्रायर ईयर्स, बुक से बाहर, बाहर से बुक्स के अंदर, एंक्वायर इंक्वायर कर सकते हो विद द राइट पर्सन, एंड तुम्हारा इंस्पेक्टिंग ऑफ बोर्ड मिनट्स। ये सारे तुम्हारे लिए इतने इजी मार्क्स है ना, और ये हर सिनारियो में लग जाते हैं। एनी एंड एवरी सिनारियो यू आस्क मी एंड यू विल बी एबल टू पुट दीज। राइट, तो गाइस, हम क्या करते हैं ना,
आई एम श्योर तुम लोग के पास में और भी काफी सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं. सो व्हाट आई वुड सजेस्ट इज कि हमने क्योंकि आज काफी अच्छा खासा कंटेंट कवर कर लिया है, सो वी विल रैप अप नाउ. ठीक है, एंड यू स्टार्ट टू प्लीज डू ऑल द सेक्शन बी क्वेश्चंस इफ नॉट ऑलरेडी टाइपिंग देम. नो रीडिंग, टाइपिंग देम. एंड देन इफ एनीवन वांट्स मी टू हैव अ लुक एट द आंसर्स, यू कैन सेंड इट टू मी. सर मेरा ना एक्चुअली बीच बीच में 1 आवर मिस हुआ वो रिस्क के बाद, तो कैन यू शेयर, बिकॉज़ यू रिकॉर्डेड द लेक्चर, कैन यू शेयर द रिकॉर्डिंग विद अनु मैम तो मैम हाँ मेरे हाँ लिए. हाँ रिकॉर्डिंग में शेयर करवा. ठीक है, आज आज संडे है तो कल करवाता हूँ, है ना. एडमिन टीम विल हैव टू ओके डाउनलोड इट फॉर ओके मी एंड गिव सर. इट. ठीक है, तो कल करवाता हूँ मैं. अनु मैम को भेजूंगा, अनु मैम कैन सेंड इट हाँ, योर. मैं ठीक अनु है, मैम से ले लूँ. ओके, चलो. थैंक यू सर. ओके, मोस्ट वेलकम. आई होप यू गाइस फाउंड सम वैल्यू इन टुडे सेशन. प्रतीक, उसमें तुम्हारे सीबीई प्लेटफॉर्म में जाके करो. सीबीई प्लेटफॉर्म में तुम्हारे पास में वो होगा ना, एम्प्टी एम्प्टी एरिया, उस पे जाके करना है, वर्क स्पेस पे. हाँ, ब्लैंक सर वो पूरा ब्लैंक रहता में जाके करो ना. बट देन सर एक्सेल वुड बी बेटर या फिर वर्ड, बिकॉज क्योंकि उसमें हम लोग साइड बाय साइड कॉलम वाइज नहीं लिख पाते हैं. ब्लैक तब भी वही करना है, ठीक है. एग्जाम में वैसा ही आएगा ना. सो यू नीड टू गेट यूज्ड टू राइटिंग इन दैट हाफ स्क्रीन. ठीक है, उधर ही करो प्लीज. राशि, आई एम रता, आई एम ग्लैड तुमने रिकॉर्डिंग देख के भी अच्छा खासा प्रिपेयर कर लिया है ना. प्लस ये सब प्रैक्टिस अच्छे से करो. यस यस, एग्जाम में तुमको जब भी कॉलम चाहिए होगा बना के देते हैं. ठीक है, चलो गाइस, ऑल द वेरी बेस्ट. आई विल सी यू गाइस वेरी सून. आई विल ट्राई एंड गेट अनदर सेशन इन बिफोर योर एग्जाम. ठीक है, हम लोग फिर से कनेक्ट करेंगे. ठीक है, चलो. थैंक यू ऑल ऑफ यू, हैव अ लवली डे अहेड. गॉड ब्लेस. थैंक थैंक यू. यू सो मच थैंक सर. यू.